Mrs. Swati, who is very well known for her work in this area, will be giving all of us very important information, advice and counseling on the very important significance of breastfeeding the young babies so that we have healthy citizens, and also the importance of breastfeeding to build up immunity, which in today's pandemic age we have realized is actually the key to our safety. I would like to also thank Mrs. Desai for taking the initiative to organize this session. Thank and you, the ma'am. Members of the college NSS unit, Mr. Nitin for his technical help, and Dr. Amre, Mrs. Shilpa, Dr. Roma Gandhi, all our NSS program officers, and also Mrs. Anuradha Shekhar, our vice principal and head of Department of Nutrition, because putting something together like this really involves teamwork. So once again, welcome, and I'm looking forward to hearing what this person has to share with us. Thank you. Thank you so much, Malam, for this warm welcome. I'm happy to be here. Thank you, ma'am. World Breastfeeding Week is celebrated all over the world every year in the first week of August to promote and encourage breastfeeding and improve the health of babies. And research has proved that breastfed babies are not only healthier, but also smarter, with an improved brain development and a stronger immunity to fight against infections, diseases, allergies, and even some lifestyle disorders. Let me quickly share with you the specific topics and areas that would be covered by our eminent speaker in the today's session. Number one, woman, the varied roles she plays. Second, nutrition needs across various life stages. Maternal nutrition, nurturing the future of the nation. Breastfeeding benefits to the baby as well as the mother. Correct techniques, okay, of breastfeeding, latching and positioning. That's her forte. I request all the viewers to kindly keep your audio and videos in off mode and type your questions during the session in the chat box. We will be having a question answer session after the webinar is over, and we can take up your questions to be answered by the speaker. I now invite our Vice Principal, ma'am, Mrs. Anuradha Shekhar, to kindly welcome and introduce our eminent speaker for today. Thank you so much, Paulami, for giving me the honor to welcome a fellow colleague and a friend, Dietitian Swati Toda. And all the young ladies who have made it to this webinar, I really, really congratulate you guys, because this is one of the most important areas that all of you, whoever is listening today, should try and tell this to many more people who really, really require to do this on breastfeeding. So Swati ma'am has been a PG diploma in dietetics and applied nutrition from Nirmala Niketan College of Home Science. She also is CAPPA CLE certified in 2017. She is the head of pregnancy and lactation wellness vertical at Fitterfly Technologies Private Limited. And she has authored a book, Nutri Blend, Look Good, Feel Good for WonderChef, focusing on nourishing through nutri blending and making a conscious choice or change to a healthy lifestyle. Her areas is heartfulness meditation trainer. She is inculcating the art of thinking with the heart and self-transformation with the help of divine energy transmission. So I think, you know, if you look at her, she looks more at peace with herself, and she radiates that lovely meditating kind of look as well. She's a blog writer on subjects like health and wellness, nutrition and meditation, food and you. Currently, she is connected. She is the founder member of consulting clinical as a clinical dietitian at Santulit Sehat. And she has been doing this for past 24 years. She is a co-founder in Active Moms. She has, I think, a whole range of training workshops. She's a trainer and lifestyle coach. She is presently at Fitterfly Technologies as nutrition coordinator, pregnancy and lactation wellness. So I think she's one of the apt person to be here on this day to celebrate or commemorate our breastfeeding week.
She is also connected to Cloud Nine Hospital as a lactation educator, Fortis Hiranandani Vashi as a clinical nutritionist and a lactation counselor, in Golf Club Chembur as diet consultant, the Acres Club Chembur as diet consultant, Spirit Wellness Gym and Spa as a consultant, Talwarkar's Health Commune as a branch manager and consulting dietitian. At Dr. H.B. Chandalia's Adipostat Clinic, she is a dietitian and a publications editor. KEM Hospital, she's a trainee dietitian, and she also works for Tata Memorial Cancer Hospital. So I think she's very, very well. I think she has a fantastic amount of information which she needs to give today. And let us all learn from her how to take it forward. And I wish, because this is an NSS activity, as a student, you all know it, not me, but you. I think you have to take this to every individual you come across and spread the word what Swati ma'am is going to teach us. So thank you again for giving me this opportunity, Paulami. And now I pass on the baton to Swati to start off our webinar. Thank you very much, Swati, for coming here and addressing us. Welcome, Swati ma'am. Yeah, thank you so much. Thank you so much, Anuvam. This was just so much an elaborate welcome and elaborate detail about what I have been doing for the years after having graduated as a nutritionist and a dietitian. So, of course, there are several things which I have done in the past, and there are some which I have currently been connected with. And I must say that over a period of about 20 years, I've been trying to do a lot of work in the field of maternal nutrition and breastfeeding and childcare management, etc. So that probably is a passion, I must say. More than just it being like a profession, it's more a passion. So I think this is somewhere, I want to go out and out and contribute. And I feel very happy to be invited today on this stage and share whatever I know. And probably there'll be a good takeover from this session, I'm sure. So I invite with a warm welcome all the participants, and probably you can also leave your questions behind when we finish. I will be very happy to take all of them. Thank you so much again for inviting me on the stage. Thank you so much, ma'am. Yeah. So to begin with, I would want to just share something so very important. Breastfeeding is not all about just food. Okay, all of us think that breastfeed karna hai to breastfeed diya matlab bacche ka khana ho jata hai, but it is not all about food. That's what I want to insist when we begin right from the start. It is basically ki wo breastfeeding khana na ho bahut kuch zyada bacche ko deta hai. Jaise mera session badhte jayega aapko realize ho jayega how it helps on the food level also, and that's what is going to make the planet more healthy. It's not only ki khana de diya to jagat sahi ho jata hai, hai na? So I'm sure this is going to really help us understand ki kitni choti choti cheeze hoti hai jo breastfeeding se ho pati hai. So addressing that this year, the topic that the Breastfeeding Week has selected, or rather the theme that the Breastfeeding Week says, is basically support breastfeeding. And only when we support breastfeeding, then of course we are going to see a very healthier planet ahead. So basically in my today's session, I will try and, as Paulami ma'am has already described, I will touch on aspects of what woman plays as her role in the society. I will also try and address that why her nutrition is important. And I will of course go ahead detailing about how maternal and what maternal nutrition should be, how during lactation phase the nutritional requirements may be a little different than what otherwise they are. I will address the issue of why breastfeeding. From that, I will try and touch on techniques to feed, what it means to be happy, healthy, more comfortable while we are feeding, such that it becomes an activity of joy. And not just something which is pressure on the lady to manage. So it is very crucial to understand how the mother is comfortable while she's eating. So we can touch that. I'll tell about what basically, and I'll also try and little detail about how COVID and breastfeeding can be continued even with COVID. And
end the session basically by taking questions. Can I go to the next slide, please? Yeah. So as we understand, you know, it is basically that all women multitask. I'm sure jitne log yahan join honge usme se koi bhi ye deny nahi kar payega ki lady jo hai wo multitasking mein bahut hi mahir hoti hai. शायद घर के पुरुषों से भी ज्यादा लेडी बहुत सारे एरियाज में अपना स्पेशलाइजेशन दिखा पाती है, और ना केवल बाहर बट इवन घर का काम प्लस बाहर का काम दो ही बड़ी कुशलता से वो मैनेज कर लेती है. सो ये पिक्चर मैंने इसीलिए डाला है ये सोचते हुए कि यू नो विथ द होम वर्क ऑल्सो द ऑफिस वर्क and also trying to reach to the society. सारे ही सारे roles lady बहुत अच्छी तरह से play कर लेती है. और of course ऐसे तो हम कह नहीं सकते कि सारा काम करने में कोई energy नहीं लगता होगा. I'm sure हर एक lady दिन के end पे सोच रही होगी कि आज का दिन खत्म हुआ कि और वक्त बाकी है. You know they also want to feel that कि पूरा दिन का जो काम हो चुका है और पूरे दिन का काम सही से हो चुका है कि नहीं हो चुका है वो असेसमेंट जितना तो उसको वापस एनर्जी बच्चे सो जाने से पहले. राइट. सो इट इज अ फैक्ट कि यू नो बहुत सारा काम जब हम कर पाते हैं तो हम जब हमारा नरिशमेंट और हम जब हमारा एक्टिविटी सही रखेंगे तब जाके ये पॉसिबल रहेगा, नहीं तो कहीं ना कहीं हम थोड़े ज्यादा तनाव में रह सकते हैं. सो दैट्स व्हाट आई वांट टू एड्रेस कि न्यूट्रिशन और एक्सरसाइज एंड मन की शांति तीनों चीज कितनी पैरेलल जाती हैं ये मैनेज करने के लिए. कैन यू सी द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. सो व्हाट बेसिकली वी कैन स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग इज कि हर एक लेडी या हर एक बेबी जब बॉर्न होता है तो एकदम छोटा सा बेबी होता है. सो व्हेन वी लुक एट डिफरेंट लाइफ स्टेजेस इन अ वुमन्स ओवरऑल लाइफ वी विल सी दैट यू नो राइट फ्रॉम द स्टेज ऑफ अ बेबी No, as much as like a nursing baby, the baby starts growing, it becomes a toddler who's running around, becomes a nice little girl, and she becomes a young adolescent. And post that, she's an adult wherein she has the specific duration where she's conceiving, where the procreation happens. Beyond that, she becomes a mother. She has a baby in hand. She nurses this baby. She gets the baby to grow. She goes into middle age and then she goes into premenstrual period somewhere, you know, close to her 45-50 ages. And then, of course, she ages and she goes beyond the 65 mark. Okay? So when we look at all these life cycles, we will see that there is a definite need of definite nutrients at different points of time. So now, here I want to emphasize the importance of what not to be missed. Okay, we all of us know that we consume a lot of food and we consume food in the form of carbohydrate, protein, fat, and it is not new to anybody that these are of course the required items in your food. Okay, so when I talk of carbohydrate, it comes from all your cereals, pulses probably put together, and this allows for the majority of carbs coming from that. Plus you have your vegetables and fruits, etc., which may also contribute to good amount of कार्ब्स इन द फॉर्म ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स. तो ये सारी चीजें जब आप लेने लगते हैं उसके बियॉन्ड फॉर अ लेडी कौन सी चीजों का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रहता है कि ये चीजें यानी कि विटामिन B6 है, विटामिन B12 है, फोलेट यानी जो हम फोलिक एसिड जिसको कहते हैं, ये फोलेट यानी जो जिस डायरेक्ट हमको फूड में से मिलता है उसको फोलेट डायट्री फोलेट के कैलकुलेशन में लेते हैं, विटामिन डी है, कैल्शियम और आयरन. ये सारी चीजें हैं जो कि वुमेन या महिलाओं के लिए बहुत उपयोगी है. बाजू में कुछ कुछ इसके रीजंस भी हमने लिखे हैं कि अगर हम B6 की बात करें तो वो क्यों चाहिए होती है. तो ये B6 बेसिकली मूड रेगुलेट करने के लिए, एपेटाइट रेगुलेट यानी हमारी भूख का एहसास रेगुलेट करने के लिए, और हमारी नींद यानी स्लीप, इनको सारी चीजों को रेगुलेट करने में ये मदद करता है. सेकेंड जब हम देखें विटामिन B12 तो ये हमारे बेसिक फैटिक या बहुत जो थकान हम महसूस करते हैं या ऐसे लगता है ना कि दिन खत्म हो गया लेकिन काम खत्म नहीं हुआ और फिर चिड़चिड़ापन आ जाता है. सो ये जब B12 थोड़ा सही होने लगता है तो आपको ऑटोमेटिक रियलाइज होगा कि कितना बॉडी में कंपोजर आने लग जाता है. प्लस ऑफकोर्स आपका अलर्टनेस जो है हर चीज में आपका इंप्रूव होने लगेगा. सो ये दो चीजें व्हेन वी कम टू विटामिन, तो ये बी कॉम्प्लेक्स वाली विटामिन है. और अगर बाय चांस आप नेचुरल फूड
अगर ये चीजें इंक्लूड करते हैं जैसे बनानास हैं फॉर B6 या अगर एग एग योक हैं फॉर B12, क्योंकि B12 के डायरेक्ट वेजिटेरियन सोर्सेस बहुत कम है, सो इसलिए आइधर नॉन वेजिटेरियन फूड से आएगा नहीं तो फिर आपको सप्लीमेंटल इनटेक लेना पड़ेगा। सो ये जरूरी है कि ये दोनों चीज भी आपके आहार में इंक्लूडेड। थर्ड है कि जो हमारे फूड ही में से आपको मिल जाता है डायटरी फोलेट। बहुत सारा खाने ऐसे हैं कि ग्रेन्स हैं, पल्सेस हैं, लीफी वेजिटेबल्स हैं, ये बहुत सारी आइटम्स ऐसी हैं जिसमें से फोलेट तो बरामद हो ही जाता है, लेकिन वो कैसे हेल्प करता है, तो आपका ब्रेन यानी आपकी कॉम्प्लेक्सिटी जो हम बोलते हैं हमारा ब्रेन से हम जो सोच रहे हैं वो, और हमारे स्पाइन यानी वर्टिब्रल कॉलम, ये सारों के डिफेक्ट्स को मैनेज करने में वो डिफेक्ट्स होने नहीं देते। जैसे बच्चा जब भी कंसीव होता है उससे पहले ही उनको जो प्रेग्नेंट बनने के लिए जो लेडी सोच रही है उनको पहले ही डॉक्टर्स फोलिक एसिड की सप्लीमेंटेशन देते हैं। अभी आप सोचिए कि वो कितना इम्पोर्टेंट है। सो यानी जो एडोलेसेंट गर्ल है या जो प्रेगनेंसी या जो शादी के बारे में सोच रही है या शादी के तुरंत बाद अपने प्रेगनेंसी के बारे में सोच रही है, तो शायद वो बहुत सारे लोग आजकल डॉक्टर्स को जाके मिल लेते हैं। सो उस वक्त से उसकी फोलिक एसिड का नरिशमेंट सही करने की कोशिश करते हैं। इसका रीजन यही है कि कई बार आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं तब पूरा पहला महीना निकल जाने तक आपको रियलाइज नहीं होता है कि आप प्रेग्नेंट हो गए। जब आप फर्स्ट पीरियड मिस करते हो तभी हमको रियलाइज होगा कि प्रेगनेंसी रह चुकी है। अब उस दौरान वो 6 हफ्तों के दौरान ही आपके बच्चे का जो स्पाइन का पार्ट है या थोड़ा ब्रेन का पार्ट है ऑलरेडी डेवलप होने लग जाता है। सो ये अगर हमारी फोलिक एसिड की मिक्सचर सही होगी तो ये हमारे बेबी के डेवलपमेंट में शुरू से ही मदद करेगी। सो इट्स सो इम्पोर्टेंट, राइट। दूसरा है कि विटामिन डी, अब जाके मैंने देखा है कि कई लोग विटामिन डी की टेस्ट करते हैं कि पिछले 4 सालों में मेरे पास कई लोग आए विटामिन डी अपना करेक्ट करवाने के लिए। इससे पहले तो शायद हमने सुना भी नहीं था कि जाके हम विटामिन डी टेस्ट करें और हमको पता चले कि हमारा विटामिन डी लेवल सही नहीं है वगैरह। बट ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट हो गया, क्योंकि बहुत सारे लोग सही वक्त पे धूप में नहीं जाते। हम बोलते हैं कि एक्सरसाइज कर लेंगे, लेकिन एक्सरसाइज सही वक्त पे करना भी जरूरी है। जो दिन का 11 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक का जो धूप होता है, वो धूप जब भी शरीर को जाके लगता है हमारे चमड़ी के अंदर वो विटामिन डी जनरेट करने की क्षमता बढ़ती है। और हम उस वक्त कई बार मोस्टली घर ही पे रहते हैं या क्लोज्ड एनवायरमेंट में रहते हैं। जो हाउसवाइफ्स हैं वो भी उस समय घर ही रहती हैं या जो ऑफिस गोइंग है वो भी उस समय घर से निकल के ऑलरेडी ऑफिस पहुंच चुके हैं, और जब शाम को वापस लौटते हैं तब भी सूरज ढलने का समय हो जाता है। सो उस वक्त हमको वो स्पेसिफिक रेज का फायदा नहीं मिलता है जो हमको मिलना चाहिए। सो इसीलिए कई बार हमने देखा है कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी बढ़ती हुई नजर आ रही है। बिसाइड्स विटामिन डी को हम खाने के तौर पे अगेन जैसे बोल रहे हैं नॉन वेजिटेरियन फूड से ऑफकोर्स आ सकता है, बट फिर भी वेजिटेरियन आहार में कम ही ऑप्शन है। सो अगेन इसकी भी सप्लीमेंटेशन का जरूरत पड़ सकता है। So that's where, you know, it's a need कि हम कौन सी चीजें मिस ना करें अपने आहार में नहीं, बट अपने अगर नहीं आहार में एडिक्वेट आ रहे हैं तो डेफिनेटली हम उसकी सप्लीमेंटेशन के बारे में सोचें। सामने दूसरा देखा जाए तो कैल्शियम है और आयरन है। अब ये दो चीजें ऐसी हैं कि जैसे जैसे हमारी लाइफ साइकिल चेंज होती है वैसे वैसे ही हमारी जो ओवरऑल बॉडी की डेवलपमेंट है उसमें चेंज आता है। प्लस सोचिए कि जब भी एक टीनेजर एक एडल्टहुड में चली गई उसकी अराउंड जो कामकाज है वो बढ़ गया है। देर आर चांसेस कि कई बार वो बिफोर पीरियड्स के टाइम पर उसको कोई तकलीफ हो रही है वगैरह, तो वहां भी ये कैल्शियम बहुत इफेक्टिव रहता है टू हेल्थ। दूसरा है कि जब कभी भी हम नॉर्मल खाना खाते हैं उसमें हमेशा ही हम अपना कैल्शियम आइटम्स इंक्लूड नहीं करते हैं। मतलब कई बार हमको पता होते हुए भी हम एवरीडे थोड़ी ना पत्ता भाजी का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि पत्ता भाजी बोली जाती है कैल्शियम में माहिर है, लेकिन उसके अंदर जो अवेलेबल कैल्शियम होता है यानी जितना एब्जॉर्ब होता है उसकी मात्रा कहीं ना कहीं कम हो जाती है। तो पूरी बॉडी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जब हम ना खाएं तो अगेन इसकी सप्लीमेंट के बारे में सोचना चाहिए। सो ब्रॉडली मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये सारी चीजें इतनी इंपॉर्टेंट हैं कि ओवरऑल जब भी आपकी ग्रोथ फेस चलती जाती है धीरे धीरे, जैसे एक स्टेज से दूसरे लाइफ स्टेज में आप जाते हैं इनकी रिक्वायरमेंट बढ़ती है। जैसे प्रेगनेंसी में जो नॉर्मली कैल्शियम की रिक्वायरमेंट अराउंड 600 मिलीग्राम वगैरह होती है वो प्रेगनेंसी में डबल हो जाती है।
और प्रेगनेंसी के बाद भी ऑलमोस्ट पूरा लैक्टेशन फेज में उतनी ही ज्यादा रहती है. सो अगर उतनी कैल्शियम नहीं है तो क्या होता है, आपकी बॉडी का कैल्शियम आपके हड्डियों से निकल के आपके बेबी के लिए ब्रेस्ट फीड के दौरान मिल जाती है. सो सोच रहे हैं कि इसे कितना रिस्की हो सकता है. आपके बच्चे को कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, लेकिन आपकी बॉडी कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी. सो इट इज सो वेरी डेंजरस. फिर आगे चल के सोचिए, आपकी हड्डियों को डिफिकल्ट में बोन पेन आने लगता है, बोन की कैल्शियम लेवल्स कम होने के कारण ओस्टियोपोरोसिस, ज्यादातर फ्रैक्चर्स जो मिडिल एज में वगैरह, हल्का सा गिरने पे, हल्का सा पांव ट्विस्ट होने पे वगैरह भी फ्रैक्चर हो जाता है. सो ये सारा जब हम अगर इनिशियल फेजेस में अगर हमारा फूड अराउंड या हमारे इन स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट्स के अराउंड अगर हम ध्यान रखते हैं, तो आगे चल के हम ये सारी तकलीफों को कम या एटलीस्ट पॉज करा सकते हैं, या एटलीस्ट ढकेल सकते हैं, ना पुश कर सकते हैं. दीज आर इम्पॉर्टेंट थिंग्स. और लास्ट ऑफकोर्स कैल्शियम के बारे में बोलना चाहूंगी, नॉन वेज फूड और वेजिटेरियन फूड दोनों में से बरामद होते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जैसे वाइटामिन सी, अगर ये आयन की चीजों के साथ लिया जाता है तो इसकी एब्जॉर्प्शन अच्छी हो जाती है. सो अगर सपोजिंग मैंने पालक बनाया है, तो पालक के साथ अगर मैंने थोड़ा नींबू डाल दिया, तो पालक में से बरामद होता हुआ कैल्शियम थोड़ा ज्यादा ही, थोड़ा आयन ज्यादा ही अच्छी तरह से एब्जॉर्ब होगा. या अगर मैं नॉर्मल नॉन वेजिटेरियन फूड लेती हूँ, जैसे अगर मैंने ब्रेन ले लिया, अगर मैंने चिकन या मटन का कंजम्पशन किया, तो उसमें नॉर्मल ही ज्यादा आयन का समावेश होता है. लेकिन जब ये कंज्यूम हम करते हैं थोड़ा वाइटामिन सी के साथ, तो जाके उसकी एब्जॉर्प्शन और भी अच्छी होती है. तो नो, कुछ कुछ चीजें ऐसी है कि अगर हमको पता है तो हम उसको आसानी से अपने रूटीन में ले आ सकते हैं, जब हमको नहीं पता है तब जाके हम फेल करते हैं. सो प्लीज ये याद रखिए, ये सारी चीजें फॉर एन ओवरऑल लाइफ साइकिल, पूरे लेडी के ओवरऑल लाइफ साइकिल के दौरान ये सारी चीजें काफी ही मायने रखती हैं. सो जनरली प्रेगनेंसी और लैक्टेशन का टाइम बेसिकली ऐसा है कि हमको हमेशा ही याद रहे, वैसा गुजरना चाहिए, ना कि हम बहुत तनाव में रहे, ना कि हम बहुत फिक्र में रहे. ये ऐसा होना चाहिए कि मुझे हर टाइम जब मैं सोचूं कि मेरा बच्चा जब छोटा था, तो मुझे वो खुशी और उल्लास का एहसास होना चाहिए. सो ये ऐसे कब हो सकता है? सो नॉर्मली हम जब देखने जाएं तो प्रेगनेंसी एक 40 वीक्स का ड्यूरेशन होता है, ना कि एक हफ्ता, दस हफ्ता, पूरे 40 वीक्स हम प्रेगनेंसी को एंजॉय कर सकते हैं, राइट? सो जहां हम देखेंगे कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर, तो पहले 14 हफ्ते करीब करीब फर्स्ट ट्राइमेस्टर, यानी पहले 3 महीने का हम जो टाइम देख रहे हैं वो है. इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की सबसे ज्यादा जरूरत होती है. अब हम नॉर्मल खाना जो खा रहे हैं वो तो हम खाएंगे, बट इसमें थोड़ा फोकस अगर हमारा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पे ज्यादा रहेगा तो बेटर होता है, क्योंकि मैंने पहले ही बताया जैसे फोलिक एसिड का माइक्रो न्यूट्रिएंट, अभी वो अगर अच्छा रहेगा तो हमारी बच्चे की फॉर्मेशन हमेशा ही, उसकी जो डेवलपमेंट होगी वो हमेशा ही अच्छी रहेगी, राइट? वैसे ही दूसरे वाइटामिन ए है, वाइटामिन सी है, कुछ अमाउंट ऑफ जिंक है, ये सारी चीजें काफी मायने रखती. जब हम सेकेंड ट्राइमेस्टर में जाते हैं तब बेबी का ग्रोथ अब ज्यादा होने लगने वाला है. सो इस टाइम पे मदर की बॉडी की भी रिक्वायरमेंट कंटिन्यूअसली बढ़ रही है, और साथ में बढ़ता हुआ बच्चा भी अपनी रिक्वायरमेंट मांग रहा है. सो यहाँ दोनों ही माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, और सिमिलरली यही रिक्वायरमेंट कंटिन्यू रहती है पूरे थर्ड ट्राइमेस्टर पे भी. सो पूरा जैसे हम देखें कि जब बच्चा 8 हफ्तों से लेके 40 हफ्तों का जब सफर कर रहा है, सो इसमें ये बहुत छोटे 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 रिक्वायरमेंट लेते हुए ये बढ़ता हुआ बच्चा होके ऑलमोस्ट हम बोले ना जैसे पाम साइज जब ही वो होता है इतना सा ही वो दिखता है. सो ये पाम साइज का बेबी पूरा लैप साइज का बन जाता है 40 हफ्तों में, और ये लैप साइज का बेबी जब पैदा होता है तब आपको कितना उल्लास होता है ये आप खुद ही सोच सकते हैं. जनरली हम प्रेगनेंसी का अच्छा आउटकम जब देखना चाहते हैं तो हम क्या सोचते हैं? इट इज सो इम्पॉर्टेंट कि हमारा बच्चे का वेट जो है हर ट्राइमेस्टर, यानी हर 3 महीने के दौरान जो हम चेक करते हैं वेट, वो एकदम सही से बढ़े. सो नॉर्मली आप देखेंगे फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इतना ज्यादा गेन नहीं होता, लेकिन सेकेंड ट्राइमेस्टर में बहुत अच्छा तरीके से वेट गेन होता है, थर्ड ट्राइमेस्टर में भी बहुत अच्छी तरीके से वेट गेन होता है. अब फर्स्ट ट्राइमेस्टर में कई बार यू नो लेडी को नौशिया है, वॉमिटिंग है, बहुत परेशान भी रहती है, यानी ज्यादा वेट गेन हर लेडी का संभव नहीं होता.
लेकिन सेकेंड ट्राइमेस्टर में ये सारी जो तकलीफें हैं वो थोड़ी सी डल जाती हैं, थोड़ी सी मैनेज हो जाती हैं, अपना हार्मोन सब सही होने लगता है, तो ये बहुत आसान सा ट्राइमेस्टर होता है। नॉर्मली हम लोग ये ट्राइमेस्टर को हनीमून इन प्रेगनेंसी ऐसे बताते हैं, क्योंकि दिस इज द सेफ एंड बहुत एंजॉयबल वाला ट्राइमेस्टर। और वैसे ही थर्ड ट्राइमेस्टर में जब हम जाते हैं उस वक्त पर बेबी का ज्यादा वेट बढ़ता है। सो बेबी जैसे मैंने बताया जो पाम साइज है वो लैप साइज का इसी ट्राइमेस्टर के दौरान होने लग जाता है। सो इस वक्त पे करीब करीब बेबी समझो 600-800 ग्राम से लेके करीब 2.5 से 3 किलो तक का बेबी हो जाता है। सो इतना ग्रोथ वो पूरा थर्ड ट्राइमेस्टर में होता है। अब मानिए अगर आपका नरिशमेंट सही नहीं होगा तो हाउ विल यू हैंडल दैट। सो इट इज सो इम्पोर्टेंट कि इसको हम ध्यान में रखें। सेकेंड चीज है कि हम ये भी चाहते हैं कि हमारा बच्चे का वेट सही हो। थर्ड इसी वजह से हमारी जो इंक्रीज न्यूट्रिएंट डिमांड्स हैं वो हम बच्चे और बेबी दोनों, आई मीन बेबी और माँ दोनों के लिए साथ में गिनती में रखते हुए बढ़ाएं, राइट। दूसरा हम ये भी सोच के चलते हैं कि अगर अच्छी प्रेगनेंसी है दैट मीन्स प्रेगनेंसी के बाद मदर को कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होनी चाहिए, ना कि बेबी जब भी बॉर्न होता है उसके में किसी भी टाइप की डिफेक्ट हो। सो अच्छी प्रेगनेंसी जब है तो ये सारा हम हैंडल कर लेते हैं। प्लस ये एक चीज बहुत और भी ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि हल्का ही सही लेकिन माँ को हल्का सा प्रेशर होता है कि प्रेगनेंसी के बाद सब कैसे हैंडल होगा, तो ये थोड़ी सी फिकर रहती है। जो हम हल्का मेडिटेशन या हल्का रिलैक्सेशन भी अगर करते हैं तो ये काफी अच्छी तरह से हम मदर को सपोर्ट करा सकते हैं। और बकायदा ऑफकोर्स फैमिली जब है तो वो डेफिनेटली अपने कॉन्फिडेंस में है और वो मदर की कॉन्फिडेंस डेफिनेटली बढ़ाता है कि जब वो खुद जानती है और उसके पास सपोर्ट अवेलेबल है तो वो श्योर कॉन्फिडेंट हो जाएगी। सो ये सारा चीज इम्पोर्टेंट है फॉर गुड प्रेगनेंसी। अब हम देखें अगर एक पहले 1000 डेज में जो मैटर करता है वो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ उसी में से है, लेकिन जो चीज चेंज होती है और जो न्यूट्रिएंट्स लगते हैं वो इस तरह से दिखाई देते हैं। सो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हमको फोलेट आयोडीन विटामिन डी स्पेसिफिकली जरूरत पड़ती है। सेकेंड ट्राइमेस्टर में हम देखेंगे तो कैरोटीनाइड यानी वाइटामिन ए और फोलिक एसिड का रिक्वायरमेंट कंटिन्यू होता है, प्लस आयरन कैल्शियम और ओमेगा 3 फैट्स इस दौरान इंक्लूड होते हैं। और थर्ड ट्राइमेस्टर में अगेन कैल्शियम कैरोटीनॉइड्स थोड़ी कोलीन आयोडीन आयन ओमेगा 3 फैट्स और वाइटामिन डी, ये सारा चीज जब हम खाने के साथ में हम सपोर्ट में रखते हैं तो आप देखेंगे कि प्रेगनेंसी में कहीं भी कोई शॉर्टकमिंग नहीं रहेगी। और आगे चल के जब देखते हैं कि प्रेगनेंसी यानी डिलीवरी हो जाने के बाद भी पहले 3 महीने और अप टू 1 मंथ एंड अप टू 2 ईयर्स भी जब हम सही से बेबी को फीड करते हैं तो बेबी की ग्रोथ और डेवलपमेंट कितना अच्छे से होता है। सो इस टाइम पे भी मदर के आहार में कैल्शियम कोलिन फोलिक एसिड आयन ओमेगा 3 फैट्स और वाइटामिन डी ये सारी चीजों को डेफिनेटली होना चाहिए ताकि मदर की बॉडी कॉम्प्रोमाइज ना हो, साथ ही साथ बेबी की जो रिक्वायरमेंट है वो ब्रेस्ट फीड द्वारा उसको मिलती रहे, ठीक है। सो यहाँ एक और भी चीज हमको ध्यान में रखनी है कि फादर की हेल्थ भी इतनी इम्पोर्टेंट है। बेबी के वेलबीइंग के लिए ऐसा नहीं कि खाली माता का ही रोल रहता है, फादर का भी स्पर्म होता है इसमें। सो इट इज कि फादर की जब अगर हेल्थ सही है एट द टाइम ऑफ कंसेप्शन यू विल फाइंड गुड स्पर्म्स। सो अगर फादर की बेसिक डाइट सही है, अगर उसका बॉडी वेट मैनेज्ड है, अगर उनके आहार में हेल्दी फैट्स आ रहे हैं, ना कि बहुत सारा तेल घी वगैरह, बट फैट्स उस तरह से आए जो कि अच्छी तरह से यूटिलाइज बॉडी के अंदर, यानी थोड़े ड्राई फ्रूट्स की तरफ से आ गए या थोड़ा सा बेसिक 2 to 4 स्पून ऑफ घी या ऑयल कंजम्पशन पर डे, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हम बोलते हैं कि जो लेडी को खाना चाहिए साथ में इट इज नेसेसरी के फादर को भी उसी तरह का आहार कंज्यूम करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर हम बोलते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान प्रेगनेंसी के डिलीवरी के बाद अगर लेडी ने एक्सरसाइज करके फिट रहना चाहिए तो हस्बैंड ने भी उसके साथ साथ एक्सरसाइज करके फिट रहने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। और साथ ही साथ ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमको डेफिनेटली अवॉइड करनी है, बोथ प्रेग्नेंट लेडी एज वेल एज द हस्बैंड, यानी नो स्मोकिंग, नो अल्कोहल, नो ड्रग एब्यूज। ये सारी चीजों को जब हम ध्यान रखते हैं तो हम डेफिनेटली देखेंगे कि हेल्दी प्रेगनेंसी ही हो। सो जनरली लैक्टेटिंग वुमेन की रिक्वायरमेंट इस तरह से होती है, फर्स्ट 6 मंथ्स एंड द नेक्स्ट 6 मंथ्स। ब्रॉडली जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है करीब करीब उसके वेट से अगर गिनती लगाते हैं, सपोजिंग वो प्रेग्नेंट लेडी की वेट 65 के करीब है तो 65
इनटू 1.2 या 1.5 ग्राम्स पर किलोग्राम बॉडी वेट के हिसाब से ये गिनती लगाई जाती है. सो आप सोच रहे हैं ना कि कितना इम्पोर्टेंट है कि एडिशनल प्रोटीन लेडी को मिलता रहे, ताकि उसकी बॉडी की जो रिक्वायरमेंट वो भी मीट हो, प्लस बेबी को भी एडिक्वेट अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं. राइट, सो इसी तरह कैल्शियम की रिक्वायरमेंट, जैसे मैंने बोला कि इट बिकम्स डबल. आयरन की रिक्वायरमेंट करीब 28 ग्राम तक भी जा सकती है, एंड इट इज गुड. फोलिक एसिड की रिक्वायरमेंट थोड़ी सी कम होगी, प्रेगनेंसी में अराउंड 400 माइक्रोग्राम्स तक रहती है. आफ्टर डिलीवरी थोड़ी सी कम भी हो गई तो इतना नहीं. सेकेंड चीज हमको ध्यान रखना है कि खाली खाना इज नॉट इनफ. अगर हमने अपने शरीर को अच्छे से हाइड्रेट नहीं किया है तो वहां भी थोड़ी दिक्कत हो सकती है. सो हाइड्रेशन के लिए हम काफी चीजें यूज कर सकते हैं, जैसे नींबू पानी है, सादा पानी है, नारियल पानी है, छाछ या लस्सी है, वेजिटेबल के अलग अलग टाइप के जूसेस हैं. अगर चाहिए तो इवन पानी पूरी का पानी भी पार्ट हो सकता है, या फिर आप किसी तरह से मिल्कशेक्स या फ्लेवर्ड वाटर, इसमें से कोई भी चीजें अपने आहार में इंक्लूड करके आपकी हाइड्रेशन को सही रख सकते हैं. और थर्ड एंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके बेबी के साथ भी आप एक्सरसाइज कर पाते हैं. ऐसे कहीं भी नहीं लिखा है कि बेबी बर्थ हो जाता है उसके बाद आप एक्सरसाइज स्टॉप कर दीजिए, क्योंकि बेबी के अराउंड का ही काम आपको थका देता है. अगर हल्का से 20 से 25 मिनट का एक्सरसाइज आप अगर समय निकाल कर कर लेंगे तो आप देख लेंगे कि कितना आपका हॉर्मोन, जो हम बोलते हैं हैप्पी हॉर्मोन्स जो रिलीज होते हैं, वो इतने अच्छे से रिलीज होते हैं कि आपको दिन भर की स्ट्रेंथ, स्टेमिना और खुशी तीनों ही प्रदान करते हैं. सो दैट्स वेयर इट कम्स, राइट? सो जनरली हम देखेंगे कि लैक्टेशन फेज के दौरान इट इज इम्पॉर्टेंट टू ईट राइट, लेकिन इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू सी के अननेसेसरी फैट्स और अननेसेसरी शुगर्स आप ना खाएं. अननेसेसरी फैट्स का मतलब ये नहीं कि जीरो फैट करते हैं, बट ये है कि एक्सेस अमाउंट ऑफ घी, एक्सेस अमाउंट ऑफ ड्राई फ्रूट, एक्सेस अमाउंट ऑफ कुकिंग फैट ना यूज करें, क्योंकि हमारी बॉडी तो वही है. इट्स नॉट कि बहुत ज्यादा उसकी रिक्वायरमेंट बढ़ गई, करीब करीब 300 किलो कैलोरी हिसाब से ही रिक्वायरमेंट बढ़ी है, तो वो छोटे से अमाउंट ऑफ फूड से आ जाती है. सो चार चार छह छह चम्मच घी पर डे और दो दो पांच पांच चम्मच गुड़ पर डे वगैरह की जरूरत नहीं. सो समझ के जब हम आहार में ऐड करते हैं तो हम कभी भी दिक्कत में नहीं जाएंगे. दूसरा ये है कि ओमेगा 3 फैट और जिंक डेफिनेटली इंक्लूड करें. सो थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट्स हैं या थोड़ी बहुत सीड्स हैं, जो सीड्स हैं तिल सीड्स हैं, फ्लैक्स सीड्स हैं, अलसी वगैरह के दाने हैं, हमारे वॉलनट यानी अखरोट हैं, और अगर खा सकते हैं तो इवन वाटरमेलन या पम्पकिन, इनके अगर सीड्स का सेवन किया जाए तो ये सारी चीजें आपको डेफिनेटली ओमेगा 3 जिंक का बेनिफिट दिलाएंगे. हाइड्रेशन मैंने जस्ट बताया, और हैप्पीनेस हॉर्मोन तभी आएंगे जब आप हल्का सा एक्सरसाइज करेंगे. सो इट इज इम्पॉर्टेंट टू फील हैप्पी टू मेक योर बेबी ऑल्सो फील हैप्पी, राइट? सो दैट्स वेयर वी कैन नॉट मिस दिस. फाइन, अब देखे जाए तो इन्फेंसी भी ऐसा एक टाइम है जहां बहुत ज्यादा चेंजेस आते हैं बेबी के ओवरऑल ग्रोथ को लेकर. उसकी डाइजेस्टिव सिस्टम डेवलप हो रही है, उसके ऑर्गन्स डेवलप हो रहे हैं, उसकी कॉग्निटिव स्किल यानी उसका ब्रेन डेवलपमेंट हो रहा है, उसके ओवरऑल बॉडी का कंपोजिशन जैसे उसका फैट प्रोटीन, उसका बॉडी स्केलेटल ग्रोथ हो रहा है, प्लस उसकी इम्यूनिटी भी मैच्योर हो रही है. बहुत सारी चीजें साथ ही साथ पे हो रही हैं, और ये सारी चीजों को ब्रेस्ट मिल्क पुश देगा. सो सोचिए, इट इज सो खुशी. और कैसे है ना, इनिशियल स्टेज में ही ये प्रोग्रामिंग हो जाता है कि बेबी आगे चल के क्या क्या खाएगा. सो जब माता जो खाना खाती है उसका जो टेस्ट है वो एमनियोटिक फ्लूइड में आता है, और वो बेबी ऑलरेडी टेस्ट करता हुआ ही फिर वो बर्थ पे आ रहा है. और दूसरा, आप देखेंगे कि कई बार ऐसे होगा कि जो चीजें माता ने सबसे ज्यादा प्रेगनेंसी के दौरान खाई है वो ही चीजें ज्यादा बेबी लाइक करने लगता है. और आप ये भी देखेंगे और जब थोड़ा छोटा बच्चा हो जाता है तो जो नई नई चीजें आप इंट्रोड्यूस शुरुआत से करेंगे वही चीजों का प्रेफरेंस आगे चल के भी होगा. यानी जब बच्चा 6 से 8 मंथ में आप जब भी इंट्रोड्यूस करने लगते हो नया उसका आहार, वीनिंग फूड्स जब भी आप ऐड करते हो, तो ऐसी चीजें इंट्रोड्यूस करें जो कि उसके रूटीन या उसके बेसिक हैबिट्स बन जाए. अगर आप गलत चीजें इंट्रोड्यूस करते हैं तो बच्चा वही खाता है लेटर इन लाइफ, क्योंकि उसको ऐसे लगता है यही सही है.
सो इट इज सो इम्पोर्टेंट कि आप वेरिएशन ऐसे दें कि बच्चा नई चीज नई तरह से खाने में एक्सेप्ट कर पाए. सो यहाँ पॉइंट ऑफ नोट ये है कि करीब करीब 70% ब्रेन डेवलपमेंट तो प्रेगनेंसी दौरान ही हो जाती है और बाकी का जो 30% है वो आगे के अर्ली ईयर्स में होता है, यानी पहले 2 साल के अंदर करीब करीब बहुत सारा डेवलपमेंट हो रहा है. और नॉर्मली ऐसे बोलते हैं 2 से 6 साल का ये एज है जो हैबिट फॉर्मिंग होता है, जिसमें आप अच्छी हैबिट्स इनकलकेट कर सकते हैं. सो ये हैबिट फूड को लेके भी हो सकती है और ये हैबिट पूरे बेबी के ओवरऑल लाइफ को लेके भी हो सकती है, उसके बिहेवियर के लिए भी हो सकती है. तो कैसा है ना, बेबी का माइंड, बेबी का ओवरऑल एक ब्लैंक स्लेट की तरह होता है. हम जो कुछ भी उस पर लिखते चले जाते हैं वो उसके ऊपर ट्रांसक्रिप्ट होता है. सो ये इम्पोर्टेंट है कि ये हम करें और ये हम अच्छी तरह से कर पाए, यही वजह है कि आज हम कुछ सीखने की कोशिश कर रहे हैं. राइट, बेबी की इम्यूनिटी बर्थ पे इंचक होती है लेकिन धीरे धीरे वो डेवलपमेंट स्टेज पे जाती है. और ये एक चीज मुझे बहुत इंपॉर्टेंटली बताना है कि जब बच्चा पहला बॉर्न होता है तभी एक ब्रेस्ट क्रॉलिंग वाला वीडियो एक्चुअली दिखाना चाहिए, लेकिन मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ आप सभी लोग यूट्यूब पे जाएं और ये ब्रेस्ट क्रॉल का वीडियो जरूर देखें. ये ऐसा एक चीज है कि बच्चा जब बॉर्न होता है अपनी ही मसल्स की क्षमता से, जब बच्चा मदर की छाती पे ले डाउन किया जाता है और वो एमनियोटिक फ्लूइड की जो गंध होती है उसको सूंघता हुआ ब्रेस्ट की ओर ट्रैवल करता है और वो अपने आप ब्रेस्ट को लैच करने की कोशिश करता है. ये बहुत ब्यूटीफुल वीडियो है, प्लीज आप जरूर देखिएगा. और इसमें ये है कि ब्रेस्ट के ऊपर जो बैक्टीरिया लगे रहते हैं वो बच्चा जब सक करने लगता है तो ये बैक्टीरिया बेसिकली उसके बॉडी में जाके उसकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत माहिर है. सो ये जरूरी है कि बच्चा ज्यादा से ज्यादा जब ब्रेस्ट को लग के फीड करता है तो ये सारी बैक्टीरिया उसकी इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद कर लेते हैं. और ब्रॉडली आप देखेंगे कि उसकी जो एडल्टहुड का पाथ है वो एकदम अर्ली बेबीहुड से ही ले डाउन होता है. या सो यहाँ आप देखेंगे कि जैसे बच्चा थोड़ा बड़ा होने लगता है वही आप देखेंगे अगर उसका ग्रोथ सही नहीं है तो उसको आगे के लाइफ में जाके कोई ना कोई डिजीज का सामना करने का चांसेस बढ़ जाते. लेकिन अगर उसका ग्रोथ सही रह रहा है, उसकी इनटेक, उसके खाने की चॉइसेस, उसको जो हमने दिया है इन वूम लाइफ एंड इमीडिएटली आफ्टर वूम लाइफ, उससे जो डेवलपमेंट चेंज हुआ है वो उसको जब आगे चल के एडल्टहुड में जाएगा तभी वो ज्यादा ऑप्टिमल ग्रोथ रहेगा. उसमें कोई भी पैटर्न चेंज नहीं होगा, डिजीज से काफी वो बचा हुआ होगा क्योंकि उसकी इम्यूनिटी काफी ज्यादा अच्छे से डेवलप होगी. इसमें बेसिकली मैं यही कहना चाहती हूँ कि जब हम इनिशियल स्टेज में ध्यान देते हैं तभी जाके हम नेशन की ओर सोच सकते हैं कि जब मेरा बच्चा अगर सही रहेगा, मेरा बच्चा अगर हेल्दी रहेगा तो कल का नौजवान जो वो जब बन जाएगा तब वो पूरा नेशन भी हेल्दी हो जाएगा. राइट, सो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है कि हम ब्रेस्ट फीडिंग को बहुत ज्यादा से ज्यादा इम्पोर्टेंस दें. ये क्यों? क्योंकि मदर के लिए भी एडिक्वेटली इम्पोर्टेंट है, साथ में बच्चे के नरिशनल न्यूट्रिशन डेवलपमेंट के लिए भी काफी अच्छा है. सो हम जब ये देखेंगे तो बच्चे को क्या बेनिफिट होता है, तो उसकी ग्रोथ तो श्योर होती है लेकिन उसके बॉडी में जो पेट के अंदर या इंटेस्टाइन के अंदर की जो प्रोटेक्शन की जरूरत रहती है या उसकी रेस्पिरेशन यानी उसके लंग्स की जो प्रोटेक्शन की जरूरत रहती है, किसी भी एलर्जी से अगर उसको बचना है तो ये ब्रेस्ट मिल्क बहुत ही ज्यादा उपयोगी है फॉर देम. और अगर लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स देखने जाए तो उसकी इंटेलिजेंस अच्छी रहती है. जो भी ब्रेस्ट फेड बेबीज हैं, बहुत सारी ऐसी स्टडीज हमने देखी है, पढ़ी है, जिसमें से ये बहुत क्लियर उभर के आया है कि जो बच्चा ब्रेस्ट फेड है उसकी इंटेलिजेंस डेफिनेटली बेटर होती है. उसके ओवरऑल ग्रोथ के आजू बाजू में उसके जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स जो हम बोल रहे हैं आजकल, ओबेसिटी है, डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है, कोलेस्ट्रॉल है एक्सेट्रा, ये सारों की शिकायत नहीं होती है क्योंकि वो पहले से ही काफी अच्छी तरह से हेल्थ लेके आगे चलते हैं. सामने इट इज नॉट कि खाली बच्चे के हेल्थ के लिए ही ब्रेस्ट फीडिंग सही है, इट इज इम्पोर्टेंट इवन फॉर द मदर. आगे चल के जब मदर ने ब्रेस्ट फेड किया है तो उसको ब्रेस्ट और ओवरीज का कैंसर होने की शक्यता कम हो जाती है. आगे चल के उसकी डायबिटिक होने की शक्यता या उसको हार्ट डिजीज होने की शक्यता भी कम हो जाती है. और दूसरा ये देखेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान आप जब मदर की ओवरऑल ग्रोथ देखते हैं तो आपको समझ में आता है कि उसके ओवरऑल
हल्का हल्का उसका वेट बढ़ते चले जाते हैं, वैसे ही इसकी फैट की प्रोपोर्शन भी बढ़ते चले जाती है और स्पेसिफिक एरियाज में वो फैट ले डाउन होता है। लेकिन जब मदर डिलीवरी के बाद ब्रेस्ट फीड करती है तो यही सारा फैट उसके ब्रेस्ट फीडिंग में यूज होता है। सो आप देखेंगे कि जो ब्रेस्ट फीडिंग सही से पूरा कंटिन्यूसली अगर एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड अगर मदर कर रही है तो उसकी बॉडी में ये जो जमी फैट्स है वो यूटिलाइज होने लगती है। सो वो क्विकली यू नो नॉर्मल वेट तक अपने आप आ जाती है, उसको बहुत हैवी वेट लॉस के लिए कोई कोशिश नहीं करनी पड़ती। और साथ ही साथ जब उसका नरिशमेंट सही रहता है तो उसकी बॉडी को हार्म न होते हुए बच्चे की बॉडी को एडिक्वेट नरिशमेंट मिलते रहता है। तीसरा ये चीज है कि नॉर्मल जो मेटर्नल मेटाबॉलिज्म हम जो बोलते हैं वो सही से जब वो सेट हो जाता है तो आगे चल के जो मेटाबॉलिक रिस्क हम बोलते हैं जिसको हम डायबिटीज वगैरह जानते हैं वो सारी डेफिनेटली कंट्रोल होती है। सो इट इज अ वेरी पोटेंट थिंग कि हम किसी भी समय इसको नपारे नहीं और ब्रेस्ट फीडिंग का जो मौका हमको नेचर ने दिया है उसको कभी भी हम मिस ना करें। सो नॉर्मली ब्रेस्ट फीडिंग नेचुरल एक प्रोसेस है, मेटाबॉलिक प्रोसेस है जिसमें हम नरिशमेंट का ध्यान रख सकते हैं, हम अपने एडिक्वेट एक्टिविटी का ध्यान रख सकते हैं, लेकिन ओवरऑल जो नेचर अपना पार्ट प्ले करता है जो आपकी प्रेगनेंसी रहते ही वो नेचर आपकी बॉडी को प्रिपेयर करता है। लेकिन साथ में जब वो नेचर ने जो बॉडी प्रिपेयर किया है मेंटल प्रिपरेशन आपका काम है कि मुझे ब्रेस्ट फीड करना है उसकी तैयारी मेंटल और इमोशनल लेवल पर मुझे करनी है तो वो कैसे होगी। इट इज करने के लिए मेरे लिए कुछ तो पुश होने की जरूरत है राइट। जब मेरी ये तैयारी होगी तो मैं कैसे जांचूंगी कि मैंने कर ली है ये तैयारी। जब मैं इंफॉर्मेशन की देखने की या ढूंढने की तैयारी करती हूँ या कोशिश करती हूँ कि मुझे और अच्छा इन्फॉर्मेशन मिले कि मैं अपनी प्रेगनेंसी के बाद अपने बच्चे को किस तरह से अच्छे से हैंडल कर सकूँ, इसकी इन्फॉर्मेशन की तलब जब आने लगती है तब आप सोच लीजिए ये मेंटल प्रिपरेशन तैयार हो चुकी है। ठीक है, तो तब आप जानेंगे कि कौन सी इन्फॉर्मेशन आपको जाननी है, कौन सी तकनीकें आपको सीखनी है और आप जाके किसी से पूछेंगे, किसी से मिलेंगे या अपने आप यूट्यूब या अदर सर्च वगैरह करेंगे और आप काफी इन्फॉर्मेशन जमा कर लेंगे। लेकिन ये चीज है कि हर एक व्यक्ति को हर चीज उपयोगी नहीं आती है, हर एक बंदे की बॉडी डिफरेंट होती है, हर एक बंदे की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होती है। सो वहां जाके अगर आप प्रोफेशनल किसी से हेल्प लेते हैं तो आपकी जो एक्सक्लूसिव रिक्वायरमेंट है या आपके लिए जो कस्टमाइज नीड्स हैं वो आपको हैंडल करने के लिए यूजफुल इंफॉर्मेशन मिल जाती है। बिसाइड्स आप ये भी देखेंगे कि आप जैसे जैसे ये इंफॉर्मेशन देखते जाएंगे, उसके बारे में पढ़ते जाएंगे, उसको कोशिश और प्रैक्टिकल उसका अप्रोच लेते जाएंगे, वैसे वैसे ही आपकी दिलचस्पी बेबी के अराइवल में बढ़ती जाएगी। सो वहां जाके आप देखेंगे कि इमोशनली भी आप प्रिपेयर हो रहे हैं कि बस आप वेट कर रहे हैं कि बच्चा कब आ जाए और ये सारा जो भी मैंने सीखा है या जो भी मैंने करने की कोशिश की है वो मैं अच्छी तरह से निभा। तीन चार चीजें स्पेसिफिकली आपको जाननी जरूरी है कि जब हम ब्रेस्ट फीड करते हैं तो फर्स्ट थिंग है कि माँ ने अच्छे से रिलैक्स करना चाहिए। अगर वो ज्यादा थकी है, अगर वो ज्यादा एंग्शियस है तो कहीं ना कहीं उसको जो उसका 100% देना चाहती है वो दे नहीं पाती। सो फर्स्ट थिंग इज रिलैक्सेशन। तो हर बार ब्रेस्ट फीड करने से पहले 2 मिनट का रिलैक्स करके ही आप ब्रेस्ट फीड शुरू करें। सेकेंड इम्पॉर्टेंट चीज है कि आप पहले अच्छे से बैठें, एक कंफर्टेबल पोजीशन होना चाहिए जहाँ की आप अच्छा बैकरेस्ट ले रहे हैं। यहाँ पर मैं पॉइंटर से दिखा रही हूँ कि बैकरेस्ट जब मौजूद होता है तब बहुत आसानी से आप एक कंफर्टेबल पोज ले सकते हैं, जो आप ज्यादा देर भी अगर बैठना पड़े तो आपको दिक्कत ना हो, आपकी बैक पेन ना हो। थर्ड चीज ये है कि अगर जरूरत है तो पिल्लो का सपोर्ट लेने में कोई हर्ज नहीं है, नहीं जरूरत है अगर आप आपके आर्म स्ट्रेच पे बेबी को लिफ्ट कर सकते हैं तो पिल्लो ना भी ले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पिल्लो लेने से इनिशियली काफी मदद मिल जाती है। इससे क्या होता है आपके जो पैर और आपके ब्रेस्ट की हाइट का अंतर अच्छा मेंटेन हो सकता है जहाँ की बेबी आपके ब्रेस्ट तक अच्छी तरह से पहुंच सकता है। सो ये वाला जो होल्ड है इज अ क्रॉस क्रेडल होल्ड। यहाँ मम्मी ने अपने एक हाथ से यानी उसके राइट हैंड से अपना ब्रेस्ट नीचे की तरफ से पकड़ा हुआ है और बेबी को बेबी का सर उसके लेफ्ट हैंड से पकड़ा हुआ है, यानी इट्स अ क्रॉस क्रेडल। उसके राइट हैंड और राइट ब्रेस्ट से जब बेबी फीड हो रहा है तभी उसके लेफ्ट हैंड ने बेबी का बॉडी सपोर्ट किया हुआ। सो ये हाथ पूरा सर
के पीछे से सपोर्ट देता हुआ पूरी उसकी स्पाइन और बैक को सपोर्ट करते हुए माँ ने उसको पकड़ा। तो ये सबसे कंफर्टेबल पोस्चर या कंफर्टेबल पोजीशन माना जाता है, जहाँ की सिर्फ ये है कि मम्मी को ये थोड़ा टेक के बैठना चाहिए। दूसरा ये देखिए कि बेबी का सर, बेबी का कंधा और बेबी का हिप, ये सारा एक ही लेवल में है और ये बेबी पूरा मदर की तरफ टर्न है। ये जब हो जाता है तो बहुत आसानी से बेबी लैच करने में सक्सेसफुल हो जाता है। साथ ही साथ बेबी को माँ का स्पर्श भी होता है जिससे भी उसकी सिक्योरिटी होती है। सो दिस इज अ क्रॉस क्रेडल। दूसरा ये पोजीशन है जहाँ कई बार इन्हों माता इस तरह से पूरा अपराइट बैठने में थोड़ी असक्षम होती है, तो वहाँ एक बैकरेस्ट के साथ या थोड़ा रिक्लाइन पोजीशन जब हम लेते हैं तो उसको लेट बैक कहा जाता है। इसमें बेबी को आपके ऊपर लेते हुए लैच करो। ये बेबी ऐसे वर्टिकल भी लैच करा सकते हैं या हॉरिजॉन्टल भी लैच करा सकते हैं। यहाँ पर स्पेसिफिक इम्पोर्टेंट ये है कि यहाँ बेबी का जॉ नीचे की तरफ होता है, बेबी का टंग भी नीचे की तरफ होता है, तो जब बेबी लैच करने जाता है तो बहुत आसानी से निप्पल को ग्रिप करके कंफर्टेबली फील कर सकते हैं। तो दिस इज अनदर वेरी गुड पोजिशन। थर्ड पोजिशन ये कि सपोजिंग आपका सी सेक्शन डिलीवरी हुआ है या पहले एक दो दिन जब माता को स्पेसिफिक स्टिचेस वगैरह हैं उसमें अगर दिक्कत हो रही है, तो ये साइड वाला पोजिशन जिसको हम फुटबॉल होल्ड बोलते हैं, इसका भी उपयोग काफी अच्छी तरह से किया जाता है, जहाँ की बेबी आपके लैप पे नहीं है, आपकी गोद में नहीं है, लेकिन ये पिल्लो के सपोर्ट के साथ आपके साइड में है, जहाँ आपका हाथ बेबी को हग करता है और बेबी का बॉडी आपके साइड के तरह से टच होके वो कंफर्ट प्रदान करता है, वो स्किन कॉन्टेक्ट प्रदान करता है और बेबी काफी अच्छी तरह से ब्रेस्ट के नजदीक रह के अच्छा लैच कर सकता है। ये पोजिशन ये है साइड लाइन पोजीशन, जहाँ की माँ करीब करीब लेट के बेबी को फीड कराने की कोशिश करती है। अब इस पोजीशन की सिर्फ एक रिस्क ये है कि माँ अगर बहुत थकी हुई है तो कई बार माँ को नींद आ सकती है, बट अगर ये पोजीशन में माँ ने इस तरह अपने को एडजस्ट किया है कि सर के और हाथ के बीच में एक तकिया लिया है, बेबी को पूरा अपनी तरफ टर्न करके खुद भी उसकी तरफ टर्न करके जब ये लैच कराती है तो ज्यादा रिस्क नहीं रहता है, क्योंकि माँ का ब्रेस्ट कभी भी बेबी को कवर नहीं कर रहा है, तो वो बेबी के सफोकेशन वगैरह का जो रिस्क बोलते हैं वो डिफिकल्ट, आई मीन वो रिस्क नहीं बना रहता है, वो हट जाता है। लेकिन ये है कि अगर आपका बेबी बहुत छोटा है और कुछ दिन, नॉर्मली ये पोजीशन एक दो महीने, दो महीने का बेबी हो जाता है उसके बाद यूज करना ज्यादा अच्छा है, ना कि एकदम जस्ट न्यू बॉर्न बेबी की। तो या फिर अगर न्यू बॉर्न के लिए भी बाय चांस आप बहुत थके हैं और यूज करने की जरूरत पड़ भी जाती है, तो आपके साथ किसी और को रखिए कि जस्ट इन केस आपको नींद आ गई तो वो आपको या बेबी को, दोनों को हेल्प करने में आपके बाजू में अवेलेबल। और ये वाला मैं जो बोल रही थी, इट इज अ लेट डाउन क्रॉस वाला पोजिशन, जहाँ की बेबी अब ऐसे वर्टिकल नहीं है लेकिन साइड से है, जहाँ माँ का क्रेडल होल्ड, ये हाथ माँ ने बेबी को सपोर्ट करते हुए पकड़ा हुआ, तो इस तरह भी लैच किया जा सकता है। ऐसे कई होल्ड्स हैं जिससे कि माँ की कंफर्ट और बेबी की लैचिंग दोनों में मदद हो, उस तरीके की पोजीशन अडॉप्ट करने से अच्छा मिल्क और अच्छे समय तक बच्चे को मिल्क पिलाया जा सकता है। तो जब हम देखते हैं कि मेन फोकस कहाँ आता है, कि पहले जब हम शुरू करते हैं तब यहाँ पर लैच कराने के लिए पहले बेबी को इन्वाइट करना पड़ता है, तो जो निप्पल है उसको बेबी को आइदर अपर लिप, लोअर लिप को टच करते हैं, तब बेबी जाके अपना मुंह खोलता है। जब बेबी ने अपना मुंह अच्छे से खोला है तब जाके बेबी का चिन और भी थोड़ी अंदर तरफ से आप लेके वो खुले हुए मुंह में बेबी को ग्रिप करने के लिए आसानी हो, वैसे उसके सर की पोजीशन पकड़ेगी। ये हाथ में जैसे पकड़ा हुआ है, यहाँ पर जिस तरह से हाथ पकड़ा हुआ है वो एक सी के शेप में बेबी का हेड पकड़ते हैं, जिससे कि जब बेबी इस पोजीशन पे आ जाता है तब माँ का हाथ पीछे से बेबी को थोड़ा आगे नजदीक ले आए, जिससे कि बहुत अच्छी तरह से बेबी निप्पल और निप्पल के नीचे की तरफ, यानी नीचे के एरोला जो डार्क एरिया है उसको पकड़ने में सक्षम हो। तो ये जब ग्रिप सही आती है तो बेबी जब सकल करता है तब अच्छे से वो मिल्क पी सकता है और माँ को बिल्कुल उससे पेन नहीं। और कई बार आप देखेंगे इसको हम गुड लैच बोलते हैं, जहाँ की बेबी का चिन अंदर की तरफ है, बेबी का मुंह पूरा अच्छी तरह से ओपन है, उसके लिप्स पार्ट हैं अंदर की तरफ नहीं लेकिन बाहर की तरफ,
नीचे के पार्ट का एरोला और निप्पल अच्छी तरह से बेबी के मुंह में फिट हैं और बेबी जब सक करने लगता है तो अच्छी तरह से एक रिदमिक सक स्वालो पॉज वाला रिदम से बेबी जब सक करता है तो एडिक्वेट मिल जाता है, उसको गल्प करता है, बीच में सांस लेने की स्पेस मिलती है और वो रिदम कंटिन्यू होके बेबी काफी अच्छी तरह से शॉर्ट ड्यूरेशन में पूरे पेट भर दूध ले सकता है. सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, राइट. और तीसरा है कि जबकि बेबी का फीडिंग हो जाता है तो कई बार बेबी निप्पल मुंह में रखते हुए ही सो जाता है. वहां जाके मदर को एक हल्का सा अपना छोटा फिंगर यूज करके उसके मुंह के लिप्स के साइड से जब हम प्रेस करेंगे तो वहां तो जो वैक्यूम क्रिएट हुआ होता है, जो लिप का सक्शन जो ग्रिप है उसको हल्का सा ईज करके फिर आप निप्पल आसानी से बाहर ले सकते हैं. सो दिस डजंट वर्क हार्ड ऑन द बेबीज जॉ लाइन और आपके निप्पल को भी वो हर्ट नहीं करता है. तो बेबी को भी ना हर्ट करे और मदर को भी ना हर्ट हो, इसी तरह का ब्रेस्ट फीडिंग टेक्निक सबके लिए बेस्ट होना चाहिए. सो बस बेसिकली ये बोलने की ये भी इम्पोर्टेंट मैं समझती हूँ कि जब ब्रेस्ट फीडिंग शुरू कर रही या ब्रेस्ट फीडिंग के किसी भी समय के दौरान आप कोई भी पोजिशन का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपकी कम्फर्ट के हिसाब से. यानी इतने सारे तकनीक होते हैं लेकिन हर एक को सेम तकनीक काम है ऐसा कोई लिखा नहीं. तो आप अपनी तरफ से अलग तकनीक ट्राई करके आपको जो कंफर्टेबल लगे और आपका बेबी अच्छे से लैच कर सके वो पोजीशन आप यूज करें. दूसरा ये है कि ऐसा भी नहीं है कि अगर शुरुआत में मैंने एक पोजीशन यूज किया तो उसी पोजिशन में जब तक मैं बेबी को पिलाऊंगी तब तक मुझे पिलाते रहना पड़ेगा. बीच समय ऐसा आएगा कि किसी दिन मुझे फुटबॉल में पिलाना पड़ा, किसी दिन मुझे क्रॉस क्रेडल होल्ड में पिलाना पड़ा, तो इट इज ओके. द आइडिया इज कि बेबी को अच्छे से फीड मिलना चाहिए और मदर को कंफर्टेबली फीड करने का मौका मिलना चाहिए, ठीक है. सो मेन चीज है कि डीप लैच बच्चे ने करना चाहिए जिसके कारण जो मिल्क ट्रांसफर होता है माँ के ब्रेस्ट से लेके बेबी को जितना मिल्क बरामद होता है वो सबसे बेहतरीन होना चाहिए. द फास्टेस्ट फ्लो कम्स जबकि डीप लैच हुआ. अगर सुपरफिशियल लैच है उसमें बहुत स्लोली मिल्क ट्रांसफर होता है और कई बार मिल्क ट्रांसफर होता भी नहीं है लेकिन बच्चा निप्पल के ऊपर चबा चबा के थक जाता है और मदर को पेन क्रिएट हो जाता है. सो बच्चे का कम एफर्ट होते हुए भी अगर अच्छे क्वांटिटी में बच्चा मिल्क लेगा तब जब डीप लैच हुआ हो तब भी. सो और ये चीज ध्यान रखें कि कम से कम 15 मिनट का सकलिंग टाइम होना चाहिए. यानी बच्चे ने लैच कर लिया उसके बाद बच्चा सक स्वालो पॉज वाला रिदम से नॉर्मली फीड करता है लेकिन कई बार वो पॉज लंबा भी हो सकता है. सो ऐसे नहीं है कि ब्रेस्ट पे लगाया और 15 मिनट में उसको हटा दिया. आप उसको ब्रेस्ट पे लगे रहने दें जब तक कि वो सक कर रहा है. सो इसके लिए वो पॉज वाला टाइम हम नहीं गिनते हैं लेकिन कितना एक्टिवली बेबी सकल करता है उसको 15 मिनट का गिनती ब्रॉडली रखते हैं जिससे कि बच्चे ने एडिक्वेट उसके पेट पर दूध पी लिया होगा इसका एहसास हो सकता है. और ये भी है कि जब भी आप शुरू करते हैं तो सपोजिंग लेफ्ट ब्रेस्ट पे शुरू आपने किया है तो पूरा लेफ्ट ब्रेस्ट पे उसका फीडिंग कंप्लीट हो जाने दीजिए. उसको ऊपर जब निकालते हैं तभी उसको एक हल्की धकार दिलवाइए और फिर दूसरे ब्रेस्ट पे लगाने की कोशिश कीजिए. सो जरूरी नहीं कि 15 मिनट अगर बोलते हैं तो 10-5 मिनट एक ब्रेस्ट पे लगाओ फिर हटाओ फिर वापस दूसरे ब्रेस्ट पे 10-5 मिनट लगाओ. दैट्स नॉट द केस. इट इज कि एक ब्रेस्ट साइड कंप्लीट हो जाने दो फिर दूसरी साइड लगाइए. कई बार ऐसा होता है एक ब्रेस्ट इनिशियली बेबी की फूड की रिक्वायरमेंट या टोटल मिल्क की रिक्वायरमेंट इतनी नहीं होती जितनी कि एक ब्रेस्ट ना एक ब्रेस्ट से ज्यादा उसके एक ब्रेस्ट में जो दूध रहता है वो बेबी की रिक्वायरमेंट से कई ज्यादा होता है. सो दूसरी साइड कई बार लैच नहीं भी करते. सो दैट इज ओके. देयर इज नथिंग टू वरी. ठीक है लेकिन नेक्स्ट टाइम जब आप फीड करें तो दूसरे ब्रेस्ट से शुरू करें. इससे क्या होता है दोनों ब्रेस्ट एडिक्वेट एम्प्टी होने का चांस मिलता है और माँ को कभी भी ब्रेस्ट एंगॉर्जमेंट वाला पेन नहीं. और लास्ट ऑफकोर्स हर फीड के बाद एक हल्की धकार दिलाना बहुत जरूरी है. इससे बेबी के पेट में गैस या जो बोलते हैं कोलिक वाला पेन नहीं होता. तो जनरली ये नोट करना चाहिए नॉर्मली बच्चा जब रिएक्ट करता है वर्ल्ड के साथ. आई थिंक मैं यहाँ पॉज करके मैं आपको पहले वो वीडियो दिखाना चाहूंगी जो मैं लैच के बारे में बताना चाहूंगी. सो आई विल जस्ट पॉज माय प्रेजेंटेशन एंड उस वीडियो पे ले जाते हैं.
So, Nitin bhai, will you be able to just use the breast positions wala video here? So a little hemorrhage in the lower and the lower. So she has to be quiet and just be patient. There she opens the door. So can you all see how this is happening? Baby ko breast ke nazdeek mein leya ke. There is no need to waste. Let us wait for the baby to be in taking the breast in the mouth. Yeah, that was perfect. Just latch kar liya. Usme baby ke mother ke breast ko niche ki taraf se pakda gaya. Yeah, that was perfect. Halka sa compress karte hue baby ki taraf le ja raha hai. और जैसे ही बेबी ने मुंह खोला वैसे ही नीचे का एरोला और निपल को अच्छी तरह से बेबी एक क्विक बाइट की तरह ग्रिप कर लेता है और फिर वो सकिंग करने लग जाता है. सो दिस इज द बेसिक टेक्निक जो हमको अगर समझ जाती है तो कभी भी हमारी लैच गलत नहीं. And it's so beautiful like that, isn't it? Nitin bhai, aur ek jo hai breastfeeding positions ka 1 minute wala video. Okay. Ma'am, can you see my screen? Yes, yes, I can see the screen. Please go ahead. नहीं, ये भी लैच वाला है, बट वी कैन कंटिन्यू शोइंग दिस. दिस इज ऑल्सो वेरी ब्यूटिफुल टू अंडरस्टैंड कि लैच एग्जैक्टली कैसे होगा. कंटिन्यू रखिए, खाली देखते ही समझ में आ जाएगा. फर्स्ट थिंग इज कि मदर को कंफर्टेबल होना जरूरी है. जैसे ही बेबी को हाथ में आप लेते हैं, आइदर तकिए के साथ या अपने बैकरेस्ट के साथ पहले एडजस्ट कीजिए, और फिर एक सैंडविच हम पकड़ते हैं उसी तरह आप ब्रेस्ट को पकड़ेंगे, जिससे कि हल्का सा कॉम्प्रेस करने में आपको मदद हो जाए, और फिर बेबी को ब्रेस्ट की ओर ले जाएंगे. बेबी का नीचे का लिप एरोला के ऊपर आएगा और इमीडिएटली बेबी का सर, आप जैसे ही बेबी ने मुंह खोला वैसे ही बेबी का सर थोड़ा आपकी ओर ले आएंगे, तो बेबी को अच्छा ग्रिप मिलने में चांस मिल जाता है. यहाँ पर थे जहाँ मैं लैच डेमोन्स्ट्रेट कर रही थी और लैच से कैसे निकलेंगे, ये दोनों चीज का हमने बात किया. इम्पोर्टेंट ये है कि हर फीड के बाद बर्थ कराना भी जरूरी है. जैसे बच्चे को ढकार दिलाना बहुत ही जरूरी है, और ढकार इस पोजीशन में भी दिला सकते हैं, लेकिन ये हाथ बेबी के सर और कंधे को सपोर्ट करता हुआ होना चाहिए. एक हल्का टॉवल अगर शोल्डर पे पड़ा है तो इससे क्या होगा, कई बार अगर बच्चे ने बर्प करने के बाद हल्का सा कर्डल्ड मिल्क निकाला भी है तो आपके कंधे पे पड़े हुए नैपकिन के साथ वो पहुंचने में आसानी होगी. दिस इज द ओवर द शोल्डर रोल.
इस टाइप से. अगर बेबी बहुत छोटा है और आपको अभी इस तरह पकड़ने में मुश्किल हो रही है तो आप ये पोजीशन भी बेबी को पकड़ सकते हैं. पूरे का पूरा बेबी का वेट आपकी गोद में नहीं आता है, आपके हाथ के ऊपर बेबी रेस्ट किया हुआ होता है और आपको हल्के से उसके पीछे मूव करने की पॉसिबिलिटी हो जाती है. सो दैट इज अनदर पोजिशन. नहीं तो आप उसको हॉरिजॉन्टल और उल्टा अपने हाथ के ऊपर उसका सर और छाती रेस्ट कराते हुए भी आप ये पोजिशन भी यूज कर सकते हैं, जिससे कि बेबी को बर्थ कराना आसान है. सो एनी ऑफ द पोजिशंस आर गुड पोजिशंस टू यूज. तो इसको मैंने जैसे ही डिस्कस कर लिया था. सो यहाँ स्पेसिफिक और एक दो तीन चीजें ध्यान रखना जरूरी ये है कि बेबी जो है जो जगत के साथ जब रिलेट करता है तो वो कौन सी चीजों से रिलेट करता है. एक तो है उसकी माँ की स्मेल, यानी उसकी माँ की बॉडी की गंध, उससे रिलेट करता है. दूसरा है कि उसके माँ के स्पर्श, यानी मदर्स टच. और तीसरा है कि सकलिंग. ये सकलिंग जो है, यानी वो जो ब्रेस्ट फीड करने के टाइम जो सकलिंग मूवमेंट्स होती हैं, ये बेबी की फिजियोलॉजिकल नीड है. सो ये तीन चीज ऐसी हैं जिससे कि बेबी ज्यादातर जगत से रिलेट करता है, स्पेसिफिकली अपने इमीडिएट मदर या पेरेंट्स के साथ रिलेट करता है. नाउ ये सारी चीजें ऐसी हैं कि बेबी सीख के ही आता है, आपको इसकी कोई ट्रेनिंग नहीं देनी पड़ती बच्चे को. इट इज अ नेचुरल थिंग फॉर द बेबी टू कम विद दिस. और यही रीजन है कि जब पहली बार बेबी को माँ के बॉडी पे बर्थ के बाद लगाया जाता है, बेबी अपने आप माँ की बॉडी की गंध को, एमनियोटिक फ्लूइड की गंध को सूंघते हुए अपना पहला सक लेने के लिए परफेक्टली ब्रेस्ट की ओर प्रयाण कर सकता है और अपनी बॉडी के मसल्स का इस्तेमाल करते हुए हल्का सा क्रॉल करते हुए ब्रेस्ट पे जाके वो सक ले लेता है. सो दिस इज सो ब्यूटिफुल. मैं इसलिए दोबारा बोल रही हूँ, प्लीज गो एंड वॉच दिस वीडियो. तो जब मैं ये कहने की कोशिश कर रही हूँ, मैं इसीलिए कह रही हूँ कि कई बार हमने बहुत सारी दूसरी स्टडीज भी देखी जहाँ की इन्फेंट होम्स, या जहाँ की बच्चे के साथ उसकी माँ ना रह रही हो, या किसी भी रीजन से बच्चा अपने पेरेंट्स से सेपरेट हो गया हो और इन्फेंट होम में रह रहा हो, वहाँ जो स्टडीज हुई है वहाँ बहुत क्लियरली ये जताया गया है कि वहाँ ऐसे नहीं है कि बच्चे को खाना नहीं दिया जाता या बच्चे को दूध नहीं दिया जाता, बच्चे की केयर नहीं ली जाती, लेकिन कुछ ऐसा वो मिस करता है जिसके कारण आगे चलते हुए उसकी लाइफ का जो डेवलपमेंट और बिहेवियर दोनों में जो चेंजेस हैं वो स्पेसिफिक इससे रिलेटेड है कि अगर जब बच्चा ज्यादा रोता है तो वहाँ किसी को इतना समय नहीं है कि हर एक बच्चे को लेके अपने साथ घूमता रहे, अपनी बॉडी का स्पर्श दे, अपनी बॉडी से जो स्पेसिफिक स्मेल है उसका एहसास मिले. तो ये बच्चा ये सारा चीज लैक करता है. लेकिन उसको क्या दिया जाता है, एक पैसिफायर कि वो चुप बैठे, ज्यादा आवाज न करे. सो ये जब हम पैसिफायर का इस्तेमाल करते हैं इस चीज के लिए, तो वहां आप देखेंगे कि हर बार वो बच्चा अपनी माँ को जो मिस कर रहा है वो वाली फीलिंग उसमें बढ़ती जाएगी और जो सिक्योरिटी वाली जो सेंस है, जो उसकी रिक्वायरमेंट है, सरफेस बैक्टीरिया जो मैं बोल रही थी जिसके कारण बच्चे का इम्यूनिटी बढ़ता है, वो उसको नहीं मिलता है क्योंकि इसके ऊपर जो लगे पैथोजेनिक बैक्टीरिया है वही वो चूसता रह जाता है. राइट. सो यहाँ ये बहुत बहुत मायने रखती है कि अननेसेसरी पैसिफायर्स का इस्तेमाल ना किया जाए, बल्कि बच्चे को ब्रेस्ट का जितना भी ज्यादा टाइम ब्रेस्ट पे दिया जाएगा उतना ही उसका ओवरऑल लाइफ का डेवलपमेंट चेंज हो जाएगा, उसका बिहेवियर भी चेंज हो जाएगा. सो वो सिक्योरिटी वाला सेंस से जब भी बच्चा अपनी जिंदगी शुरू करता है तो आगे चल के भी वो छोटी मोटी चीजों से डगमगा के या घबराता नहीं. नहीं तो वो डेलिक्वेंट बिहेवियर जो हम देखते हैं वो सारा बिहेवियर कई बार ये ब्रेस्ट फेड बेबीज जब भी नहीं होते हैं तो उनमें ज्यादा पाया गया है. ये सब रिसर्च बोल रहा है. सो दीज आर सो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. और एक चीज मुझे टुवर्ड्स द एंड बोलना चाहती हूँ कि जब बच्चा बॉर्न होता है तब उसकी फीडिंग रिक्वायरमेंट्स इतनी ज्यादा नहीं होती, मतलब उसको ऐसा एक कटोरी भर के दूध की जरूरत नहीं होती है. सो जब बच्चा पहले दिन बॉर्न हुआ है उस दिन जब भी जितना वो फीड ले सकता है करीब एक चम्मच, दूसरे दिन वो करीब तीन चम्मच तक जाता है और तीसरे दिन से करीब छह चम्मच तक जाएगा. सो अगर आपकी बॉडी से उतना दूध डेवलप हो रहा है तो आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए. आपको ऐसे बिल्कुल आपके जहन में नहीं आना चाहिए कि मेरा बच्चा भूखा रह जाएगा. उसकी बेबी की रिक्वायरमेंट ही इसी तरह की होती है.
कि हर फील्ड में अगर उतना पोर्शन उसको मिल जाता है तो आपको कोई चिंता की जरूरत नहीं है, और जितना आप बेबी को ब्रेस्ट से लगाते चले जाएंगे उतना ही आप देखेंगे कि बेबी को ज्यादा से ज्यादा दूध मिलते जाएगा, क्योंकि जो बेबी जो बॉडी का, आपकी बॉडी का मिल्क प्रोडक्शन का जो फिजियोलॉजी है उसमें हॉर्मोन्स काम करते हैं। सो ये हॉर्मोन्स उसी तरह बिहेव करते हैं, जैसे कि बेबी सक करने लगता है वो हॉर्मोन्स रिलीज होते हैं और वो हॉर्मोन्स आपकी बॉडी में मिल्क बनाने की क्रिया शुरू करते हैं। सो जितनी बार आप बेबी को लगाएंगे उतना ही ज्यादा दूध बनेगा। सो इट इज बेसिकली अ प्रिंसिपल ऑफ डिमांड एंड सप्लाई। सो जैसे बच्चा जितना बार दिन में पिएगा उतना ही दूध का मात्रा बढ़ता जाएगा। इनफैक्ट इनिशियली पहले हफ्ते में तो आप देखेंगे कि चार दिन के बाद जो दूध की मात्रा इतनी बढ़ती है कि बच्चे की रिक्वायरमेंट तो समझो 4-6 चम्मच ही है, लेकिन आपकी ब्रेस्ट उससे कई ज्यादा दूध बना रही है, तो ब्रेस्ट में घाट पड़ने की चांसेस बढ़ जाते, इतना ज्यादा दूध बनता है, राइट। सो ये प्रिंसिपल ऑफ डिमांड एंड सप्लाई हमेशा ही बरकरार रहता है। तो बच्चा 2 महीने का हो जाए, 6 महीने का हो जाए वगैरह, तब भी जितना बच्चा अंग से दूध पिएगा उतना ही बच्चे को दूध अंग पे से मिलता रहेगा। सो आप बिल्कुल वो टेंशन मत रखिएगा कि यू नो बेबी विल गेट लेस, आप लेस प्रोड्यूस करेंगे, ये वाला टेंशन हट ही जाना चाहिए। सो यहाँ जरूरत क्या है, पहले कि मदर रिलैक्स हो, दूसरा कि मदर इन्फॉर्म्ड हो। अभी ये सारी चीजें जो हमने आज डिस्कस करी शायद अगर ना पता हो तो आपको रिलैक्स होने में दिक्कत हो सकती है, आप रिलैक्स्ड हो ही ना पाए क्योंकि आपको हमेशा ही ऐसे लगता रहेगा कि मैं जो कर रही हूँ सही है कि नहीं, राइट। दूसरी चीज जो जरूरत है कि सपोजिंग ये चीजें मुझे नहीं पता है तो एक लैक्टेशन गाइड या एक लैक्टेशन एडुकेटर जो आपको मोटिवेट कर सके कि आप जो कर रहे हैं वो सही है, और किसी भी पॉइंट पर आपको कोई क्वेरी है तो वो सॉल्व या उसकी सोल्यूशन बताने में आपके साथ रहे, तो 100% मैं बता सकती हूँ कि बच्चा हमेशा ही ब्रेस्ट फेड होगा और ये ब्रेस्ट फेड बच्चा हमेशा ही एक्टिव हेल्दी रहेगा, और ये हेल्दी बच्चा बड़ा होके एक हेल्दी नागरिक बनेगा, और ये हेल्दी नागरिक नेशन को जाके अच्छा अपना जो भी एक्टिव रोल है टुवर्ड्स द नेशन, टुवर्ड्स द प्रोडक्टिविटी ऑफ द नेशन वो करता रहेगा, और ये प्लैनेट हमेशा ही, हम बोले कि यू नो ब्रेस्ट फीडिंग से लेके ये प्लैनेट हमेशा ही बेस्ट हो जाएगा। सो दैट्स व्हाट आई वांट टू से टुवर्ड्स द एंड बेसिकली, कि ब्रेस्ट फीडिंग बेसिकली प्रिपेयर्स अ स्ट्रांग फाउंडेशन एंड अ मदर प्रिपेयर्स दिस फॉर इट्स बेबीज लाइफ टाइम। सो जब एक माँ ब्रेस्ट फीडिंग का डिसीजन लेती है तो वो अपने आप में वो कॉन्फिडेंस तैयार करती है कि मेरे बच्चे की हेल्थ सही रहेगी, और ये माँ ही आगे चल के ये बच्चे को इतना सक्षम बनाती है कि वो देश का अच्छा और प्रोडक्टिव नागरिक बन सके, राइट। सो दैट्स व्हाट आई वांट टू स्पेसिफिकली टॉक टुवर्ड्स द एंड। एंड एक छोटा सा बेसिक डिटेल ये भी मुझे देना था, क्योंकि जब हम प्लान कर रहे थे तभी किसी ने बताया कि कोविड के रिलेशन में भी काफी माताओं को टेंशन रहता है। सो आई जस्ट वांट टू गिव दिस 4-5 थिंग्स जो आपको समझ में आए, एंड देयर इज नो वरी अराउंड कोविड। सो ब्रेस्ट फीडिंग के डिसीजन, इवन अगर माता को कोविड हो गया हो तो वो डिसीजन माता को लेना है, उसको फोर्स नहीं किया जाना चाहिए कि उसको ब्रेस्ट फीड करना है कि नहीं करना। जब तक माता की प्रिपरेशन नहीं होगी तब जाके उसकी रिजर्वेशन होगा उसकी बॉडी में, उसकी बॉडी स्ट्रेस से गुजरती होगी, उसको टेंशन रहेगा, भय रहेगा कि मेरे बेबी को तकलीफ हो सकती है। तो एक्सट्रीमली पुश न किया जाए, 1-2 दिन उसको अलाव किया जाए। आई एम श्योर यू नो हर माता एक्चुअली मरी जा रही होती है अपने बेबी को फीड करने के लिए। सो कोई भी माता ऐसा डिसीजन नहीं लेती कि वो ब्रेस्ट फीड नहीं करेगी, बट क्योंकि उसके मन में डर है शायद एकाध दिन वो रुकना चाहती है। सो इट हैज टू बी लेफ्ट टू द मदर, एंड एज सून एज द मदर इज रेडी यू कैन गिव हर द रिक्वायर्ड हेल्प। अभी तक की जो भी रिसर्च है, जो भी जितना भी डिटेलिंग निकला है, वहां हर जगह पे यही आया है कि बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क पीने से कभी भी कोविड नहीं हो सकता, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क के अंदर ही जो इम्यूनोग्लोबुलिंस हैं वो बेबी की प्रतिकार शक्ति बढ़ाने का सबसे बड़ा टॉनिक है, तो उससे उसको कैसे कोई हानिकारक प्रॉब्लम हो सकता है। सो इट इज डेफिनेटली नॉट कि ब्रेस्ट मिल्क की वजह से हो रही, अगर कभी कुछ कोविड का रीजन होगा तो वो कि अगर बच्चे को अनक्लीन हैंड से टच किया जाएगा, या अगर बच्चे के इर्द गिर्द में जो मेटरनल ड्रॉपलेट्स हैं, या अगर आजू बाजू में कोई कोविड ड्रॉपलेट्स हैं, यानी किसी की खांसी या किसी की सर्दी के कारण अगर उसके ऊपर स्प्रिंकल हो रहे हैं,
और उसके नाक या कान या आंख को टच कर रहे हैं, तब जाके उसको कोविड की शक्यता बढ़ सकती है। सो ऐसा कहीं भी नहीं है कि उन्होंने माता ने ब्रेस्ट फीड नहीं करना चाहिए क्योंकि उसके वजह से उसके बच्चे को कोविड हो जाए। सो लेट्स स्टे रिलैक्स्ड ऑन दैट, ओके। लेकिन इसके लिए खास जरूरी क्या है कि आप स्पेसिफिकली अपना हाइजीन मेंटेन करें, आपका हाथ और जो भी आपके इर्द गिर्द के सरफेस वाले जो कॉन्टेक्ट हैं उसको जरूर स्टेरिलाइज करें। आप जब भी बच्चे को फीड करने की कोशिश करें तो मास्क जरूर पहने और स्टेराइल किट का भी इस्तेमाल करें, क्योंकि पता नहीं कहाँ किस जगह पर इन्फेक्टेड हैंड आपके शरीर पे लगा हुआ होगा, क्योंकि हर बार आप ना नहीं सकते बिफोर फीडिंग द बेबी, इट कैन बी वेरी वेरी रिस्की फॉर द मदर्स है। सो यूज ऑफ मास्क एंड यूज ऑफ स्टेराइल किट वाइल फीडिंग, ये स्पेसिफिकली ध्यान रखें। और एक हेल्थ केयर जो आपको जो हेल्दी कोई बंदा है आपके फैमिली से या कोई एक केयर टेकर आपके साथ हमेशा रहे जो कि आपका पूरा टेंशन हटा दे सकता हो, कि जब बच्चे का फीडिंग हो गया है उसके बाद बच्चे को हैंडल करना, बर्प कराना, उसको सुलाना वगैरह का काम वो आपका जो आपके साथ जो केयर टेकर है उसको दे सकते हैं। सो इससे क्या होगा, आपको आराम भी मिल जाएगा, आपको हील होने का, आपको फ्रेश होने का, आपको रेस्ट मिलने का पूरा चांस मिल जाता है, बट आपका बच्चा ब्रेस्ट मिल्क कॉम्प्रोमाइज नहीं करता। मैंने पहले ही बताया कि ब्रेस्ट मिल्क से लेके कितना बेबी का ओवरऑल ग्रोथ इफेक्ट होता है, तो ब्रेस्ट मिल्क ना देने से वो कितना हैम्पर होता है इसका आप अंदाज लगा सकते हो बाय नाउ, राइट। सो टूवर्ड्स ये एक अश्योर्ड आप रहिए कि ब्रेस्ट फीडिंग का जो बेनिफिट है वो कोविड जो हार्म कर सकता है उससे कम ही। सो अगर आप ब्रेस्ट फीड करेंगे तो शायद जो प्रतिकार शक्ति उसकी बढ़ेगी वो कोविड को भी हैंडल करने में उपयोगी होगी। सो जस्ट डोंट वरी अबाउट फीडिंग योर बेबी। सो इफेक्टिवली मैं शुरू भी इससे कर रही थी और मैं एंड भी इसी से कर रही हूँ कि ब्रेस्ट मिल्क इज नॉट जस्ट द फूड फॉर द बेबी, ब्रेस्ट मिल्क इज मच मोर देन ओनली नरिशिंग द बेबी। ब्रेस्ट मिल्क और ब्रेस्ट फीडिंग एक्चुअली इज बॉन्डिंग विद द बेबी, is giving that love, is giving the warmth, which is giving the security and something much more than what the words can express. So I invite all of you all to be understood about this fact, share this information with all those who can, or rather all those people who can, you know, participate in breastfeeding and making this planet more healthier and more richer. Okay. Thank you very much for your time, participation and patient hearing. Wish you all a very, very happy breastfeeding. Thank you, sir. So I'll stay for questions. Thank you so much, Swati madam. Yeah. Thank you. The pleasure is all mine, Paloma. Yeah. For your information, before we start taking the question, there are a few questions here. I'm very glad to share with you that many participants from different colleges from Mumbai, all over Maharashtra, Ranchi, Baroda, even some from Jharkhand and Kerala have also joined in here. There are some NGO members and there are some family friends also and dietitians and nutritionists who have joined with us here today. Oh wow, this is amazing. I'm so happy that I've been able to, you know, share whatever I knew on this with so many people today. Thank you so much for the opportunity. Yeah, thank you for the outreach program and now we can take up the few questions that we are running out of time. So quickly, sure. I would ask you one question here given by a viewer that if I think COVID answer you've already done. She just wanted to ask. Yes, please. Ma'am, regarding the COVID positive mother, there is one question which has come up that will this affect the breast milk quality? And in such situations, the mother breastfeeds the infants or, you know, whether it will affect the quality of the milk that is being breastfed. So, you know, whatever so far the research has said, they have said that the mother otherwise is not compromised at any point. Because during her pregnancy is when she has laden down all that is necessary to make breast milk. Mm-hmm. It's all through the pregnancy that the mother prepares towards breastfeeding. It is not only when the baby arrives. So it's not that the quality of milk can get compromised. And let me tell you one more fact here that whatever mother eats will have little a couple of nutrients, but whatever the mother already has within herself is the majority which is going to the baby.
So that's why, you know, when I was addressing also, I did say that if the mother doesn't eat well and prepare well during pregnancy, there is more chance that her body gets compromised, but the baby still keeps getting enough. So that's how it is. So I don't see, I mean, of course, the research also doesn't still so far talk about it, but usually breast milk composition should not get compromised. Okay, thank you, ma'am. There is one more question that could you please give some more information on nipple hygiene? Okay. So when it comes to nipple hygiene, first and foremost thing you have to do is try and see that nipple remains lubricated. Because a pregnancy is a duration which is not just one season. It changes seasons. When we talk of India or when we talk of Mumbai, we actually, a pregnant mother almost sees all three seasons before she delivers. So there are external skin changes which also probably happen. So usually the breast is an area where you can have a little chapped skin also when it comes to, you know, winter, and which comes to when you're wearing very too many close clothes, and probably the skin of the cloth of the bra keeps rubbing over the nipple, etc. It could be sometimes quite difficult to handle at that point of time. So here the main instruction is use a correct bra. Try and see that the bra is not so tight that your breast cannot breathe. Don't try and use underwired bras. Try and see the fabric of the bra is cotton and the size of the cup is at least one size higher than what you normally wear. So that allows some airing and some rooming in for your breast. Second thing is you can use the later part of the milk. You know, when the baby has finished feeding, you will have a little thickish kind of milk that is coming. That milk can be applied around the areola and on the nipples so that it keeps it more lubricated. That's the best thing that can really help to manage the nipple. Or of course, you can occasionally also use some coconut oil. But if you have breast milk and you apply breast milk, it sorts the problem totally. Third thing is, of course, hygiene of other areas of the body is also adequately important. And now when you're talking COVID, of course, hand wash, trying to manage, you know, you don't keep touching too many surfaces before you pick the baby and feed the baby. Try and see that you wash your hands clean with maybe soap and hot water and then pick your baby without touching here, there and everywhere. Whatever feeding equipment you are going to use, if you're feeding at the breast, you don't need anything. But in case you're using a chamach vati, at times, you know, the mothers need to express and feed the baby. So if you're using a chamach vati, that chamach vati has to be adequately sterile so that you are not, again, you know, transferring any kind of infection to the baby through. That's about main things which you have to take care. Okay, thank you so much, ma'am. Pragnya, I think you can take over with the other questions. Yes, ma'am. Thank you. Swati, ma'am. There was a question on if HIV positive mother can do breastfeeding. So I'm not very sure on that, but usually breast milk can cause no harm. I mean, several pieces has been written, and I don't also feel that HIV mothers can cause any harm to the baby. Nonetheless, I have to still check some more research on this before I can contribute. Thank you. Ma'am, there is a question on vitamin D, how to consume vitamin D as exposure to sunlight will be limited. So as you mentioned about the importance of vitamin D and sunlight. Correct. So, you know, when it comes to some non-vegetarian foods, there is some amount which is there, you know, when you talk of cod liver oils and stuff. But maximally, vitamin D, basically the best source is sunlight. So I did mention that, you know, exposure to sunlight is the best thing to do. In case you are not able to, you know, benefit from the sunlight, or, you know, not able to use that timing to give you the benefit, in that case, you can, of course, include egg yolks in your diet if you are a non-vegetarian. Maybe some fish liver oils, etc. can be useful. Or there are some fortified foods which are of late available, some fortified cereals, fortified milk, which are available when it comes to vitamin D. But known food factors are a little poor. I mean, there will be very limited numbers which you can choose to consume and bring in the vitamin D levels fine. So maybe, you know, a supplementary dose for 3 weeks, once in a week, does help to push the vitamin D levels big time. And then you keep consuming these foods so that your levels can be sustained. Okay, thank you, ma'am. Ma'am, there is one more question. What about pumping breast milk and feeding the child?
does it have any negative impact? Absolutely no negative impact. The idea is that the baby should get breast milk. The best thing is that if the mother is feeding directly, she has less effort to do. Okay? If she has to pump and feed, that means there is added work. First thing of pumping means that much time. Secondly, keeping all the equipment and the storage container, everything sterile. So, you know, keeping on cleaning and keeping that ready at the right time so that she can pump and keep it ready for the baby when it is required. That is added work for the mother. But there is just no harm because breast milk quality doesn't change when it is pumped and fed or whether it is fed directly. It's only that when the baby is feeding on the breast, it also gets the benefit of that surface bacteria which I was talking about. So I'm sure your pumping may happen occasionally in the day. Most times when the mother is very tired, there are moms who ask that, you know, can we give up pump feed? So that should not cause any harm. Pump feeds no harm. There are mothers who pump and bring back milk from office. That milk is used for the next day for the baby's requirement. So absolutely no harm in feeding express breast milk, which is pumped. There is a question on when baby is not ready to take the nipple, still how can we relactate? Relactate as in she has paused feeding and then she wants to restart? Is that the question? Swati madam, I would like to say something here. According to what information I have got, this mother has got a 5-month-old baby and she has stopped lactating. She's not able to feed the baby and after there's a gap already. So maybe she's wanting to ask whether it is possible to relactate if the baby is not sucking. It is very much possible, but then here you will have to also maintain a pattern of expressing breast milk. So, you know, when the baby has already stopped, to bring the baby close to the breast and get it to suck is going to be a challenge initially till the breast actually starts having some milk. Imagine you trying to, you know, give something in your mouth which has got no taste, nothing, and there's nothing coming out. Baby will chew it, or probably now 5 months it must be having very hard gums, it will start biting. So that could be quite a challenge. But relactation is possible, and I'm telling you this why, because a mother who has got a mother who has adopted a baby is able to lactate. And then why a mother who has delivered will not be able to lactate? Wow. I have had three experiences of mothers who have come to me and I've been able to successfully help them lactate when they have got babies adopted. And I was so happy because I initially when I started doing this, I couldn't trust myself whether it will really happen. I just only hoped ki ho jaye. Beautiful. But there is some hormone and some little medicine which the mother has to take so that her body has that push from within. And then she participates in, you know, actively trying to express milk in the way the baby will suckle. And it has just happened. I was so glad. And that mother cried that day. You know, it was such a beautiful experience. I just can't word it right. Amazing. Thank you. Ma'am, as you said, we can store the mother's milk, right? Yes. So what are the kind of the hygiene to be followed? Hygienic condition. How it can be stored in a hygienic way? So in fact, ma'am, Swati ma'am, sorry to interrupt. We can also, if you can share something for regarding the milk bank available for mothers, storage of milk bank. Yeah. So you know what happens is when the mother starts feeding, the amount of milk is very little and that is sufficient for the baby. But by day 3, day 4, when the mother is actually feeding proper duration, maintaining a good frequency of feeding, she has much more milk than what the baby is going to require. At this point of time, she will find a lot of milk which is getting engorged in her breast. And this is a time when she can express and, you know, share it with other moms who are having difficulty in lactating. And this express milk basically are generally stored in milk banks. And there are several milk banks across different states in India. And probably I can get a list of which banks and where they are available. But in Mumbai, I think we have one at Sion Hospital and one also at KEM. So wherein, you know, this milk is collected in proper sterile containers and it is stored in that bank for mothers who need this breast milk.
And it's such an amazing thing. Imagine a mother, a baby who requires breast milk, which is the best for the baby's overall growth, development, and behavior at large, is able to get breast milk because there is this one mother who has got more milk, and she is able to, you know, share that milk with this baby who is, you know, unfortunate to not get it from its own mother. So the breast milk and bank storage facilities are available. And when it comes to expressing milk, the best thing, first thing is have a sterile container. And probably, you know, either you can use a breast pump in case required, otherwise even manual expression is possible. And for manual expression, it is good to first warm the breast a little. You can use, you know, a warm water bag or a napkin dipped in warm water just to get a little warmth or fermentation around the breast so that the movement of milk, the active letdown happens. And then when the mother starts thinking that it has to feed his baby, there is a letdown. And then when she starts expressing manually with a proper rhythm, she is able to express milk within a cup, which can be stored in the refrigerator. Usually it is stored in the bottle compartment where the temperature stands at 4 to 8 degrees centigrade. And whenever this milk has to be used again, so you cannot feed that 4 to 8 degrees centigrade milk to the baby. You need to bring it back to at least the room temperature or best to the mother's body temperature. So anything around 37 to 39 degrees centigrade, wherein you can use maybe a water bath where this milk, the container in which the milk is stored, can be dipped in that water to raise the temperature of the milk within. And that milk can be then fed either with a spoon or probably, you know, you get those paladas, the medicine dropper kind of things, which are usually used in Indian homes. Probably that can be used to feed the baby. And that's how it is so easy to manage. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Such a nice explanation you are giving. And I just have one last question for you, that as you are a trainer in meditation also, so yes, have you done any training for these breastfeeding mothers on meditation or for improving their emotional conditions basically? I must say yes, because I have been associated with this Heartfulness Institute over the last 20 years. And I have been meditating almost morning, evening, and before I sleep. And I have got immense benefit from what it has given me. It has just transformed my internal. Okay? And from that level, I'm able to, you know, talk to these mothers who immediately receive this transformational cues. Okay? When I am able to tell a person to relax, the person experiences that relaxation, because I am able to, you know, kind of say it to them and they are able to participate in the relaxation. There is this technique within the Heartfulness system wherein you use a practice of cleaning, and that is also a technique wherein you tell yourself to remove all the impurities and it lightens your load. So it is such a beautiful system by itself. It just works wonders. And through the Institute, of course, we have had this initiative of Divya Janani. Okay, this Divya Janani basically also is a feature wherein we help pregnant and lactating mothers to go through an entire understanding of what garbh is and what, how the garbh sanskar happens and how they can effectively breastfeed and bring in beautiful souls in their system. You know, now, when you talk of soul level, it doesn't become easy for all to understand. And it is a fact that, you know, a baby chooses its mother. Okay, now, since you've given me this opportunity, let me tell two lines on this. A baby chooses its mother, or rather a soul chooses its parent. And a mother who's able to conceive must be that a soul has chosen to become its parent. So that level of, divinity exists when it comes to conception. Correct. Beautiful, ma'am. So true. And I can connect this very well because, ma'am, I'm associated with Manashakti Research Center and their research on Garbha Sanskar and Janma Purva Sanskar. Yeah. So it is such a fantastic thing. And we have, you know, audios specifically designed to, you know, share with pregnant and lactating mothers, which help them relax. I conduct courses also at Thanawala Maternity here in Vashi. Wherein we have women coming for, you know, single day sessions or, you know, some lectures wherein we practice this relaxation technique for them. And I must also say that, you know, several infertility cases, when they are able to relax, there is a change in the way
their body behaves, the change in the hormones, and how conception can really haze it. It's amazing a thing to see, you know? Right. But it's all come. So I mean, there is a question to believe it. How? Okay. How long the mother's milk can be stored? So if the milk is expressed, say at 10 o'clock, it can be stored till the next 10 o'clock if it is put in the refrigerator immediately after expression. Okay. So 24 hours, definitely the milk doesn't get bad at all. After 24 hours, if any which way the baby and the mother are going to be meeting, there is no need to store it beyond that. Correct. We are not in the US where, you know, 3 weeks hot milk we are giving the baby. Correct. Yeah. Thank you, ma'am. Thank you for answering all the questions patiently. Thank you, ma'am. Thank you, Swati Thoda, ma'am. I request Pragna madam to kindly give the vote of thanks. We had a really wonderful session. Yes, ma'am. On behalf of Dr. BMN College of Home Science and NSS unit, myself, Dr. Pragna Amre, expressing my heartfelt gratitude towards you, ma'am, for conducting this awareness session on supporting breastfeeding for healthier planet under the celebration of World Breastfeeding Week. You have spoken on nutrients that are essential for women, and you started from this particular, importance of nutrients for women, importance of exercise, food supplements, nutrition required during the first 1,000 days of life of a baby, dietary recommendations for lactating women, and so on. You also spoke on benefits of consuming fluids. You have rightly mentioned that the baby's health is like a blank slate. It all depends on the nutritional habits of the mother that matters. And you have also thrown a very good light on various aspects that affects the breastfeeding other than nutrition, basically. And I'm giving you our compliments to you, ma'am, for a wonderful and the remarkable work that you are doing in the field of clinical nutrition. And I'm sure that your guidance and your lecture has helped the participants to understand the topic in depth and the importance of the topic. I would also like to thank, express my sincere thanks to our ever-supporting management of SMES, our loving principal, Professor Mala Pandurang, and our vice principal, Mrs. Anuradha Shekhar, for giving all the support and encouragement and guidance from time to time to organize this webinar. I'm very thankful to Mr. Nitin Pawar for all the technical support, Ms. Shilpa Surulkar for designing a beautiful flyer. I express my sincere gratitude towards Ms. Palmi Desai, lecturer and course in charge of Advanced Diploma in Physical Fitness and Weight Management, for very well planning and execution of this webinar right from the beginning till today, and collaboration with NSS unit. Lastly, I am very thankful to all the participants across nation from different states they have joined for their patient listening and making this webinar very successful. Thank you everyone. Thank you, Swati ma'am. Thank you very so much. This was really elaborate, and I'm really, really glad to be present in this forum. The pleasure is all mine. Thank you so much. Thank you, Swati ma'am. Thank you. We are looking forward for your association in future. Anytime, ma'am. I'll be more than happy to be around. All right. Bye then. Shall we end the meeting? Follow me, ma'am. Yes. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you, everyone. Bye.